Yes, can you all hear me? Without the mic? Chalega? Chalega. Yes, so basically those of you who decided not to go home, you are lucky because lectures won't be conducted online for this, and hum log sirf aur sirf face to face class conduct karenge for the revision lectures. Okay, so basically can you all hear me properly? Ekdam acche se clearly awaaz hai. Chalo, now chapter 3 consists of two units. First is theory of production and the second is theory of cost. So now this particular lecture is basically going to be covering the theory portion. Ashish Darwaza, it is basically going to be covering only the theory portion because production function se pehle bahut sari apni theory hai jo ki apan log kya karte hai jaldi jaldi mein neglect kar dete hai, right? But the thing is questions usse bahut sare aate hain, theek hai? So let's start with theory of production. Now in layman language kabhi bhi apan production bolte hai, we always think of factory. Yes, यहाँ पे रॉ मटेरियल आ रहा है, लेबर्स काम कर रहे हैं, फैक्ट्री है और वहां से आउटपुट निकल रहा है. Yes, but in economics, apart from that, बहुत सारी चीजों को प्रोडक्शन बोला जाता है. जैसे जो हम वॉच में नीचे देखेंगे आप देखेंगे the services he is providing, is that production? Yes, that is production. मैं आपको पढ़ा रही हूँ, क्या ये प्रोडक्शन है? Yes, I am providing a service, I am providing teaching service, this is also production. Yoga teacher yoga सिखा रहा है, क्या ये प्रोडक्शन है? Yes, so basically production consists of both the things, goods as well as services. सबको समझ रहे हैं? अच्छा, अभी यहाँ पे basically एक बहुत ही important definition है, which is given by James Bates and J.R. Parkinson. ठीक है? उन्होंने क्या बोला कि inputs को जब हम लोग output में convert करते हैं and the output satisfy the human wants, ये basically conversion, the process with which the inputs are converted into outputs which satisfy the human wants is basically production. ये किसने बोला? James Bates and J.R. Parkinson. फिर से बोलो. James Bates and J.R. Parkinson. किसको define किया? Production. ठीक है? So there is an MCQ question right here जो बोलता है कि किस economist ने define किया production? ठीक है? Production function अलग है. ये किसको define कर रहे हैं? Production को. Production is an economic activity which converts the input into output which satisfy the human wants. सबको समझ रहे हैं? Yes. अच्छा. Now production can also be defined as what? Creation or addition of utility. Utility क्या होता है? Wants satisfy power of a commodity. So basically production चार type की utilities को बोला गया है. ऐसे छह type की होती है, आपने 12th में पढ़ा था. Yes. But यहाँ पे four types of utilities covered है. Form utility, place utility, time utility and service utility. तो ये चार टाइप की utilities यहाँ पे कवर्ड है. Now what is form utility? जब भी हम किसी भी चीज का form change करते हैं, structure change करते हैं, shape change करते हैं और उसके कारण नई utility create होती है या जो existing है उसमें addition होता है, तो ये क्या कहलाता है? Form utility. जैसे wool अपने लिए कोई काम का नहीं, but woolen clothes काम के है. Yes, definitely काम का है. सबको समझ रहा है क्या? Ice is not useful, but ice का गोला, बर्फ का गोला, लेकिन yes. So basically this is what form utility, जहाँ पे आप form change करते हो, structure change करते हो और utility बन जाते. Clear है? The second type of utility is place utility. जगह change करने के कारण उसकी want satisfying बढ़ जाना is place utility. What creates place utility? Transportation. Transportation service creates place utility. Yes. जैसे कश्मीर में बहुत सारे एप्पल्स होते हैं, बट सारे के सारे वहां पे कंज्यूम हो सकते हैं? इतने एप्पल्स होते हैं कि बेसिकली वो पूरी की पूरी इंडिया के रिक्वायरमेंट्स को सेटिस्फाई कर सके. तो वहां एप्पल्स के वहां पे ज्यादा यूटिलिटी है रेस्ट ऑफ इंडिया में? रेस्ट ऑफ इंडिया में ज्यादा यूटिलिटी है. तो प्लेस चेंज करने के कारण यूटिलिटी बढ़ी क्या?
Yes, so this is what place utility. So वहाँ पे एक question पूछा जाता है. Transportation creates what? Place utility. Manufacturing creates what? Form utility. याद रखना ये चीज़. Manufacture करने से utility बढ़ी यानी कि form. Clear है? Yes. Coming to the next one. Time utility. Time period with the passage of time जब किसी चीज़ की utility बढ़ जाती है, तो ये basically कहलाती है time utility. जैसे blood bank. That's the best example. आप जाते हो ब्लड डोनेशन कैंप में, ब्लड डोनेट करते हो, क्या इमीडिएटली ब्लड यूटिलाइज होता है? नहीं, ओनली व्हेन इट इज नीडेड, जब बहुत इमरजेंसी होती है तब उस ब्लड को यूज करा जाता है. सो बेसिकली विद द पैसेज ऑफ टाइम यूटिलिटी क्रिएट हुई क्या? यस, डेफिनेटली क्रिएट हुई. इसीलिए यूटिलिटी ये कौन से टाइप की हो गई? टाइम यूटिलिटी. विद द पैसेज ऑफ टाइम यूटिलिटी बढ़ जाती है, तो टाइम यूटिलिटी. तब तक उसको क्या करके रखा गया? स्टोर करके रखा गया. यस सर. सो बेसिकली स्टोरिंग और वेयरहाउसिंग क्रिएट्स व्हाट? टाइम यूटिलिटी. अंडरस्टूड? अभी तक तीन टाइप की पढ़ी, फॉर्म यूटिलिटी, प्लेस यूटिलिटी एंड टाइम यूटिलिटी. नाउ द नेक्स्ट वन इज सर्विस यूटिलिटी. ऑब्वियसली ये अलग अलग, जो आप डॉक्टर के पास जाते हो, लॉयर के पास जाते हो, आप सीए के पास जाते हो, ये अलग अलग प्रोफेशनल्स के पास जाते हो, टीचर के पास आते हो, ये सब हम आपको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं? सर्विसेस प्रोवाइड कर रहे हैं. सो दिस टाइप ऑफ यूटिलिटी इज बेसिकली सर्विस और पर्सनल यूटिलिटी. क्या बोलते हैं इसको? सर्विस यूटिलिटी और पर्सनल यूटिलिटी. यस, तो आपको पूछा जा सकता है व्हाट इज द अदर नेम फॉर पर्सनल यूटिलिटी? यस, सर्विस यूटिलिटी. ध्यान रखिए ये चीज. यस, ठीक है. तो ये चार टाइप की यूटिलिटीज हम लोग देखे, और ये सारे की सारी यूटिलिटी क्रिएट करने के प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं? प्रोडक्शन. क्लियर है? यस एवरीबडी. ओके, उसके बाद production need not necessarily involve conversion of physical inputs into outputs. Incorrect or correct statement. ऐसे पूछता है. Does it necessarily involve inputs को output में convert करना? No. Service is also a part of production. तो physical ना भी रहे तो भी production रहे. Next. अच्छा, तो basically अपने जितने भी type of goods and services है, हमने सब का सब production में include कर दिया. Agree? What if your mom makes food for you at home? क्या ये production है? Ideally होना चाहिए, but क्या आप इसकी value निकाल सकते? It cannot be calculated. So basically यहाँ पे money involved नहीं है, intention to earn नहीं है, इसलिए ये production नहीं कहलाया जाए. Your dad is basically helping you with maths. क्या ये production है? No, it is not production. Why? Because यहाँ पे intention to sell in the market है क्या? नहीं. वही मेड आकर खाना बनाती है तो क्या वो प्रोडक्शन हो? Yes, definitely, because there is a monetary consideration involved, money involved. सबको समझा क्या? अच्छा, अगर आपको रात को 3 बजे भूख लगी है, पढ़ाई कर रहे हो, 3 बजे भूख लगी है एंड आप अपने लिए मैगी बनाते हो, प्रोडक्शन है? फिजिकल इनपुट तो है, आउटपुट भी है, प्रोडक्शन क्यों नहीं है? There is no money involved, that's why it is not production. आप चैरिटी वर्क करते हो, अगेन दिस इज नॉट प्रोडक्शन. बाय Because there is no money involved. सबको समझा क्या? So production does not include work done within a household by anyone out of love and affection, voluntary services and goods produced for self-consumption. तो ये तीन चीजें included ही होती है. एक out of love and consumption, affection. दूसरा voluntary services and तीसरा self-consumption. ठीक है? अच्छा. उसके बाद क्यों नहीं होता है? Because there is no intention to exchange the market. This should be there in order to be called as production. Goods का भी production होता है, services का भी production होता है, but intention to exchange नहीं रहा, तो production है? नहीं. ठीक है? अच्छा. Now what is cost of production? जितने भी आप factors of production use करते हो, ये सारा का सारा किसके against पे, जो आप price पे करते हो, ये सब का सब आएगा किसके अंदर? Cost of production के अंदर. So it is basically the money expenditure incurred in the process of production. ठीक है? But in pure production analysis, हम cost of production को consider नहीं करते. Pure production का मतलब ये input और output के बीच में relationship निकालना. Cost को हम ignore कर देते. समझा क्या? Production analysis में हम input output को compare करेंगे and cost analysis में हम लोग cost को consider करेंगे. समझा? So pure production analysis में cost of production is not taken into account. Again, ये आपके MCQ questions में correct और incorrect statement करके पूछा जाता है. So in pure production analysis, cost of production is not taken into account. Correct or incorrect? It is correct. Pure production में नहीं लिया जाता, cost analysis में हम लोग cost of production को देते हैं. This is quite confusing,
ये स्टेटमेंट कंफ्यूजिंग है, इसीलिए मैंने यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया, ठीक है आगे। बट क्या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंपॉर्टेंट है फॉर डिसीजन मेकिंग? डेफिनेटली इट इज इंपॉर्टेंट, बट प्योर प्रोडक्शन एनालिसिस में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन नहीं कंसिडर। आगे, production decision cannot merely depend on physical productivity based on operative efficiency alone. Sirf input aur output ke beech ki relationship mein hum log decision making kar sakte hain kya? Nahi. Decision making mein production bhi aayega, cost analysis bhi aayega, profit analysis bhi aayega. Sabko samjha? Yes. Chalo aage dekhte hain. Now there are four factors of production. What are factors of production? What are the four factors of production? Land, labor, capital and entrepreneur. Yes. So ye har factor of production ke bare mein, now there are multiple MCQ questions you have pooched us. So do you want to see the questions? Chalo. Now what is a factor of production? Basically koi bhi aisa input jo output banane mein use kara jaye, ye kya factor of production. Theek hai, four factors of production hote hain. Ek natural hota hai and ek human hota hai. Human ke andar teen include honge, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर एंड नेचुरल में सिर्फ एक आई व्हिच इज लैंड। लैंड इज द ओनली नेचुरल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। डू यू ऑल एग्री? ओके चलो अब आते हैं हम लोग फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे। लैंड, लैंड के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं आपके टेक्स्ट बुक में, बट ये इंपॉर्टेंट वाले तो मैंने यहाँ जिससे एमसीक्यू क्वेश्चन निकल सकता है वही हम लोग डिस्कस करेंगे। दिस इज प्योरली एंड प्योरली एग्जाम के लिए रेलेवेंट वाली चीज, ठीक है। तो लैंड इज अ फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर। डू यू ऑल अग्री? यस। मदर नेचर को हम पैसे देते हैं? नहीं। इनिशियली बेसिकली लैंड इज अ फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर, नॉट नेचुरली इट इज अ फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर। अब मैंने अगर लैंड आर्यन को ट्रांसफर किया तो इट इज नॉट अ फ्री गिफ्ट ऑब्वियसली, राइट? आई विल आस्क मनी फॉर द लैंड दैट आई गिव हिम। बट किसी ने अगर लैंड अक्वायर किया हुआ है, हम मदर नेचर को कोई पैसा दे दे क्या? नो। दैट इज व्हाई इट इज सेड दैट land is the only factor of production which does not have a supply price. Supply price ka matlab kya hai? Hum iske supply mein mother nature ko kuch dete hain? Nahi, kuch bhi nahi dete. So which is the factor of production that does not have a supply price? Land is the factor. Sabko samjha gaya? Yes. Okay, aage supply of land is fixed. Do you all agree? Yes. Yes. But agar meri firm ki baat kare, agar land ka price बेसिकली बढ़ जाता है तो मैं क्या करूंगी? सेल करने लग जाऊंगी कि नहीं? आई एम अ रियल एस्टेट एजेंट। लैंड का अगर प्राइस बढ़ता है तो मैं क्या करूंगी? ज्यादा लैंड सेल करूंगी। और लैंड का प्राइस कम हो जाता है तो लैंड को परचेज करूंगी। ये सुन, तो फिर ऐसे क्यों बोला है सप्लाई ऑफ लैंड इज फिक्स्ड? अगर एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो प्राइस बढ़ेगा तो हम ज्यादा सप्लाई करेंगे, प्राइस कम होगा तो कम सप्लाई करेंगे। लैंड का सप्लाई तो वेरिएबल है, ये सुनो। बट एक इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, इंडिया में लैंड का प्राइस बढ़ा तो इंडिया का लैंड बढ़ जाएगा? नहीं। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से लैंड इज फिक्स्ड, एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से लैंड इज वेरिएबल। क्लियर है सबको? यस। सो सप्लाई ऑफ लैंड इज फिक्स्ड, किस पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा है? इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा है, पूरे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा है, पूरे वर्ल्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा है कि बेसिकली लैंड अब इससे ज्यादा नहीं बढ़ सकता। सबको समझा क्या? व्हाट ऑल इज लैंड? Only the land that we see is land. और भी बहुत सारी चीजें लैंड नहीं, बेसिकली द लैंड, द सॉइल, द लैंड विच इज अंडर, द एयर अबव, द वॉटर, एवरीथिंग इज अ पार्ट ऑफ लैंड। जितने भी नेचुरल फैक्टर्स किसमें आ जाएंगे? लैंड में। सबको समझा क्या? यस। सो बेसिकली लैंड में कई सारी चीजें इंक्लूड होती है। ऑल थिंग्स विच आर फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर गिवन बाय मदर नेचर इज लैंड। क्लियर है? Land is permanent and indestructible. ये किसने बोला? Ricardo, David Ricardo ने बोला कि land is permanent and it is indestructible. Human beings, mortal होते हैं कि नहीं? Yes. सबको एक ना एक दिन मरना है? Yes. So human beings are mortal. Machinery कभी ना कभी खराब होगी कि नहीं? Yes. कभी ना कभी खराब होगा। Entrepreneur भी इंसान ही है, कोई मशीन है क्या? नहीं, entrepreneur भी इंसान है। So, जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं दे आर डिस्ट्रक्टिबल, बट लैंड इज इनडिस्ट्रक्टिबल। ये कभी भी खत्म नहीं हो सकता या डिस्ट्रॉय नहीं हो सकता। जैसे फॉर एग्जाम्पल सुनामी भी है, लैंड खराब हुआ बराबर है, बट पानी आया, पानी इज ऑल्सो पार्ट ऑफ लैंड एंड इकोनॉमिक्स। ये सुनो, यस। सो बेसिकली लैंड इज इनडिस्ट्रक्टिबल एंड इज परमानेंट। हु सेड दिस? रिकार्डो, डेविड रिकार्डो। सबको समझा? आगे, इट्स अ पैसिव फैक्टर।
पैसिव का मतलब क्या है? दो चीजें होती है, पैसिव एंड एक्टिव. एक्टिव ऐसी चीज होती है जो एक्टिवली काम करता है. जैसे आप और हम एक्टिव, यस आप और हम एक्टिव. एक्सेप्शंस अपार्ट, यस देयर आर लॉट ऑफ पीपल जो बहुत ही लेथार्जिक है, सो दे आर पैसिव. नेचर में भी होता है एक्टिव एंड पैसिव, यस और नो? इंग्लिश में भी होता है एक्टिव पैसिव. तो उसी तरीके से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में भी एक्टिव एंड पैसिव होते हैं. ह्यूमन एलिमेंट जो है, लेबर की अगर बात करें, तो इज इट एक्टिव और पैसिव? एक्टिव, उनको काम करना पड़ता है, पैसे कमाने के लिए काम करना पड़ता है, राइट? बट लैंड में खुद ब खुद प्रोडक्शन हो सकता है? खुद ब खुद प्रोडक्शन नहीं हो सकता है, इट इज अ पैसिव फैक्टर. जब तक उस पर कोई काम करके नहीं जाता, प्रोडक्शन कर सकता है लैंड खुद से? नहीं, कभी नहीं कर सकता. आप बोलोगे कि वहां पे फसल ऑटोमेटिकली उग जाती है, तो प्रोडक्शन तो हो रहा है, बट प्रोडक्शन कब माना जाएगा? देन देयर इज अ मॉनेटरी कंसिडरेशन. तो कोई उस फसल को काटेगा, उसको उसका बेसिकली छिलका निकालेगा या धान निकालेगा, पॉलिश करेगा और मार्केट में बेचेगा, तो प्रोडक्शन है. समझ रहेगा सबको? सो बेसिकली लैंड इज अ पैसिव फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. नेक्स्ट, इट इज इमोबाइल. ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं? नहीं कर सकते. लेबरर्स को मूव कर सकते हैं? यस ऑफ कोर्स मूव कर सकते हैं, मेबी रायपुर से. यस, सो बेसिकली बाय लेबरर आई जस्ट डोंट मीन जो फैक्ट्रीज में काम करते हैं और कंस्ट्रक्शन साइट में काम करते हैं. एवरीबॉडी इज अ लेबर. जो सीईओ ऑफ द कंपनी है, ओनर ऑफ द कंपनी है, वो भी क्या है? लेबर. एक टाइप ऑफ लेबर, लेबरर है एक्चुअली. लेबर इज अ स्किल एंड लेबरर इज द पर्सन. समझा गया? तो हम सब क्या है? लेबरर्स है, ठीक है? सो बेसिकली लेबरर्स मोबाइल होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हैं, बट लैंड को आप शिफ्ट कर सकते हैं? हम में से कोई भी हनुमान जी है क्या कि पर्वत उठाया और निकल ले? ऑफ कोर्स नॉट. लैंड इज एन इमोबाइल फैक्टर. क्लियर है? आगे, मल्टीपल पर्पसेस, यस और नो? यस. अभी मुझे बेसिकली द ओनर ऑफ दिस प्रॉपर्टी, तो वो बता रही थी कल, शी वाज टेलिंग अस कि बेसिकली क्लासेस आने से पहले उनको बारबेक्यू नेशन से ऑफर आया था. यहाँ पे वो बारबेक्यू नेशन बनाना चाहते थे. सो मुझे एक चीज बताओ, इट वॉज हर चॉइस किस चीज के लिए देना था. यस, क्लासरूम के लिए भी यूज हो सकता है, रेस्टोरेंट डालने के लिए भी यूज हो सकता है, किसी और कमर्शियल एक्टिविटी के लिए भी लैंड यूज हो सकता है. लैंड इज वेरी वेरी बेसिकली वर्सेटाइल. ये मल्टीपल पर्पसेस के लिए यूज करा जा सकता है. क्लियर है? एंड द लास्ट वन इज, इट इज हेट्रोजीनियस. रेड सॉइल, येलो सॉइल, ब्राउन सॉइल, अलग अलग टाइप के सॉइल. कहीं हिल है, कहीं प्लेटो है, कहीं लैंड है, ग्राउंड है, कहीं पे माउंटेन है, यस एंड नो? कहीं रिवर है. सो बेसिकली लैंड इज हेट्रोजीनियस. अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप के लैंड देखने को मिलते हैं. सो दीज आर द ओनली इम्पोर्टेंट थिंग्स दैट आई फाउंड फ्रॉम द फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, दैट इज लैंड. अभी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सप्लाई ऑफ लैंड इज रिलेटिवली डैश फ्रॉम फर्म्स पॉइंट ऑफ व्यू एंड रिलेटिवली डैश फ्रॉम द इकोनॉमीज पॉइंट ऑफ व्यू. इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लैंड का सप्लाई बढ़ा सकते हो? नो, इट इज इनइलास्टिक. बट अगर फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो लैंड का सप्लाई बढ़ सकता है. इट इज इलास्टिक टू प्राइस. सबको समझा क्या? प्राइस बढ़ेगा तो अपन भी सप्लाई बढ़ा देंगे, प्राइस कम होगा तो सप्लाई कम कर देंगे, तो इट इज इलास्टिक. बट इन केस ऑफ एन इकोनॉमी, प्राइस बढ़ जाता है तो इंडिया का लैंड बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा, इट इज इनइलास्टिक. तो ध्यान रखना है इस चीज का. फ्रॉम द फर्म्स पॉइंट ऑफ व्यू सप्लाई ऑफ लैंड इज इलास्टिक. इलास्टिक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज इनइलास्टिक. क्लियर है सबको? यस. नेक्स्ट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन इज लेबर. अब मुझे एक चीज बताओ, जो सिर्फ फैक्ट्रीज में काम करते हैं या बेसिकली कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करते हैं, वही लेबरर्स है? नहीं, मैं भी लेबरर हूँ. क्यों लेबरर हूँ? मैं यहाँ पे कोई ब्रिक्स उठा रही हूँ या फिर कोई पत्थर उठा रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, फिजिकल एग्जर्शन है? नहीं, फिर भी लेबरर. क्यों? मेंटल एग्जर्शन, ठीक है? सो मेंटल एग्जर्शन या फिजिकल एग्जर्शन, दोनों में से कोई भी चीज हो या कॉम्बिनेशन ऑफ द टू थिंग्स, तो ये क्या कहलाएगा? लेबर कहलाएगा. सबको समझ में आएगा? सो बोथ द थिंग्स, एक कंपनी का सीईओ भी लेबरर है और एक फैक्ट्री में काम करने वाला वर्कर भी लेबरर है. फिजिकल एंड मेंटल एग्जर्शन या कॉम्बिनेशन ऑफ दोस टू, ये सब का सब क्या कहलाता है? लेबर कहलाता है, ठीक है? किसी काम में मेंटल एग्जर्शन ज्यादा होता है. जैसे आप देखेंगे कि जो सीईओज रहते हैं या डायरेक्टर्स रहते हैं या पार्टनर्स रहते हैं एट द टॉप पोजीशन, उनका फिजिकल वर्क इतना ज्यादा नहीं होता, मेंटल वर्क ज्यादा होता है. महेश सर का फिजिकल वर्क इतना ज्यादा नहीं है, बट मेंटल वर्क ज्यादा है, ये समझो. बट वही अगर आप देखेंगे जो यहाँ पे क्लीनिंग करता है, उसका मेंटल वर्क ज्यादा है या फिजिकल वर्क?
physical work. So both are mental as well as physical effort. Both are labor. Next, human efforts. Obviously, आपको एक अच्छा working environment create करके देना पड़ेगा. Yes. बीच बीच में ब्रेक्स देने पड़ेंगे. सिंस लेबर है तो आपको एक फेवरेबल कंडीशन प्रोवाइड करनी पड़ेगी. सिर्फ ऑफलाइन. ओके, सो बेसिकली ह्यूमन एफर्ट्स, ह्यूमन एनवायरनमेंट, बेसिकली अच्छा एनवायरनमेंट देना बहुत जरूरी है इन ऑर्डर फॉर अ वर्कर टू ग्रो. यस, ये लैंड के केस में जरूरी है क्या? अच्छा एनवायरनमेंट देना जरूरी है, ब्रेक्स लेने पड़ेंगे, लैंड इट्स नॉट रिक्वायर्ड, बट इन केस ऑफ लेबर ये जरूरी. नेक्स्ट, इट इज एन एक्टिव फैक्टर और पैसिव फैक्टर. लेबर इज एन एक्टिव फैक्टर, यही काम करता है. यस, आप बोलेंगे मशीनरी भी एक एक्टिव फैक्टर है, लेबर की जरूरत नहीं है वहां पे. स्विच किसी ना किसी को ऑन करना पड़ेगा, मशीन के काम करने के लिए किसी को प्लग इन करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिशियन को आके मशीनरी इंस्टॉल करनी पड़ेगी. अगेन, मशीनरी खुद ब खुद प्रोडक्शन नहीं कर सकती, लेबर के बिना प्रोडक्शन हो पाएगा नहीं. सो लेबर इज एन एक्टिव फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. नेक्स्ट, इट इज पेरिशेबल. व्हाट डू यू मीन बाय पेरिशेबल? कभी ना कभी जाना है, सिर्फ इस सेंस में नहीं, ये तो है ऑब्वियसली, वी आर पेरिशेबल, वी आर ऑल मॉर्टल्स, राइट? वी आर ऑल मॉर्टल्स, बट ऑल्सो अगर आपने, जैसे फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक दिन की छुट्टी ली, एक दिन क्लास नहीं ली, तो एक दिन का लेबर वेस्ट हो गया, खत्म हो गया. अब ये दिन वापस आएगा क्या? नहीं. नेक्स्ट डे मैं आधा घंटा वही एक्स्ट्रा पढ़ा लू, वो नेक्स्ट डे की प्रोडक्शन में काम, बट आज जो मैंने नहीं पढ़ाया, ये वाला जो लेबर, ये कभी वापस आएगा? ये वाली स्किल कभी वापस आएगी? नहीं. सो लेबर इज पेरिशेबल, ये खत्म हो जाए. सबको समझ में आ गया? इट इज पेरिशेबल इन द सेंस कि एक दिन का अगर लेबर चला गया, नेक्स्ट डे अगर वो आके काम करता है, वो नेक्स्ट डे की प्रोडक्शन में काम करेगा, इस दिन का प्रोडक्शन कुछ भी नहीं है. सबको समझ में आ गया? सो दिस इज अगेन पेरिशेबल. पेरिशेबल मतलब बहुत फटाक से खत्म हो जाने वाली चीज, ठीक है? जैसे आप क्या बोलते हैं, मिल्क, ब्रेड, फ्रूट्स, वेजिटेबल, दीज आर ऑल पेरिशेबल इन नेचर, बहुत लंबे टाइम तक इसको खींच नहीं सकते. क्लियर है सबको? यस. नेक्स्ट, कैन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम द लेबरर. ऑब्वियसली एक दिन ऐसे मेरा मन होता है, मैं उठती हूँ और मैं बोलती हूँ, जा मेरे लिए लेक्चर लेके आ जा, मैं अपनी स्किल को बोलती हूँ, जाओ और लेक्चर लेके आ जाओ, ऐसा हो सकता है? ऑब्वियसली माई स्किल कैन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम मी, कोई और मेरी स्किल अक्वायर करके लेक्चर दे सकता है? नहीं. जो मैं कर सकती हूँ वो मैं ही कर सकती हूँ, जो कोई और कर सकता है वो कोई और ही कर सकता है. द लेबर कैन नॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम द लेबरर. क्लियर है? यस. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, हेट्रोजीनियस, डिपेंड्स फ्रॉम वर्कर टू वर्कर. यस और नो? मैं अलग पढ़ाती हूँ, मयूर सर अलग पढ़ाते हैं, भूषण सर अलग पढ़ाते हैं और शुभम सर अलग पढ़ाते हैं. यस, सो बेसिकली इट इज हेट्रोजीनियस इन नेचर. सबका अलग अलग तरीका होता है काम करने का. मैं शायद सिर्फ 6 घंटा काम कर सकती हूँ, भूषण सर 10 घंटा कर सकते हैं, या मयूर सर 12 घंटा कर सकते हैं. समझ में आ रहा है क्या? सो इट इज हेट्रोजीनियस. समझ में आया? लैंड भी हेट्रोजीनियस था क्या? यस. लेबर भी हेट्रोजीनियस. क्लियर? नेक्स्ट, मे और मे नॉट बी प्रोडक्टिव. यस और नो? लेबर मे बी प्रोडक्टिव और मे नॉट बी प्रोडक्टिव, ठीक. नेक्स्ट, इट हैज अ पुअर बार्गेनिंग पावर. व्हाट डू यू मीन बाय दैट? जो कम रेट पे काम करने को रेडी होता है उसको काम मिल जाता है. ये आप लोग पुरानी मूवीज में भी देखते थे. यस और नो? ब्लू कलर के यूनिफॉर्म में लेबर क्लास रहता था बेसिकली. वो अनिल कपूर की कौन सी मूवी? किसी ने देखी? नहीं, किसी ने भी नहीं. कौन सी? रेजा ब्लडला, आई थिंक ब्लडला या रेजा, आई डोंट नो, सम मूवी. सो अनिल कपूर की मूवी है एंड उसमें बेसिकली वो लोग स्ट्राइक पे चले जाते हैं, फिर भी अगर वेजेस नहीं बढ़ाया तो 2-3 दिन बाद उनको काम पे लगना पड़ेगा. तुम यस, फिर भी लगना पड़ेगा. बाय, बिकॉज दे डोंट हैव द एडिक्वेट इनकम कि एक महीना काम नहीं करेंगे, फैक्ट्री बंद नहीं रहेगी. वो अगर काम नहीं करेंगे तो फैक्ट्री बंद नहीं रहेगी, 2-3 दिन बाद काम पे आने पड़ेगा. सो दे हैव अ पुअर बार्गेनिंग पावर. बट आज की डेट पे लेबरर्स डोंट हैव पुअर बार्गेनिंग पावर. टेंशन देने वाला काम करते हैं. यस नो? जैसे ऊपर के बेंचेस, एक मंथ हो चुका है ऑर्डर दिए, बट हर दिन हमको फोन करके बोलना पड़ता है कि कब आ रहे हैं, कब आ रहे हैं, कब आ रहे हैं, राइट? सो दे डोंट हैव अ पुअर बार्गेनिंग पावर नाउ. व्हाई? बिकॉज़ ऑफ द गवर्नमेंट, देयर पॉलिसीज, लेबर लॉज आ गए. अब आप मिनिमम वेजेस आपको देनी पड़ेंगे. उनके मिनिमम नंबर जब आ रहे आज होते, हम ज्यादा काम करते, वो सिर्फ 2 घंटा आके काम करके निकल जाएंगे, हमको 10 घंटा बैठना पड़ता. समझ रहे तुमको? सो दैट
ये बेसिकली पहले अप्लाई होता था दैट इट हैज अ पुअर बार्गेनिंग पावर, बट अब बहुत सारे गवर्नमेंट ने चेंजेस लिखा है जिसके कारण दे आर क्वाइट पावरफुल इवन मोर देन अस. आगे इट्स अ मोबाइल फैक्टर, यस और नो? आपने सुना होगा कोविड में ऐसी न्यूज थी कि यूपी के बहुत सारे वर्कर्स अटक चुके हैं मुंबई में लॉकडाउन होने पर. यस, सो बेसिकली लेबरर्स को यूपी से लाया गया एंड अभी उनके पास काम नहीं है तो वापस मुंबई से यूपी जा रहे हैं. यस और नो? मूव हो सकते हैं. That means they are a mobile factor. Land is a mobile factor. True or false? False. But labor is a mobile factor. सबको समझा क्या? Yes, everybody. आगे. Rapid adjustment of supply is not possible. अगर basically मेरे company की जो capacity है, say 10,000 units produce करना. अब कल मुझे आके order आता है और बोलता है कि urgently हम लोगों को 20,000 units चाहिए. तो मैं एक दिन में कहीं से लेबरर ला सकती हूँ? इमीडिएटली लेबरर्स का सप्लाई बढ़ाना इम्पॉसिबल. बट अगर आप हाँ एक महीने का टाइम दो तो हम लोग रिक्रूट करेंगे, चेक करेंगे कि इसको काम आता है या नहीं आता है, ठीक से कर पाता है या नहीं कर पाता है, ट्रेनिंग दे सकते हो. थोड़ा टाइम देना जरूरी है लेबरर्स को रेडी करने के लिए. इमीडिएट सप्लाई ऑफ लेबरर्स बढ़ाया जा सकता है? नहीं, इट इज नॉट पॉसिबल. सो ऐसा क्वेश्चन पूछता है, रैपिड एडजस्टमेंट ऑफ लेबर, सप्लाई ऑफ लेबर, is it possible or impossible? Impossible. Clear hai? Yes. And the last one is, it has a backward bending supply curve. Everybody knows what's a backward bending supply curve. Yahan pe basically kaisa hota hai? Supply of labor. Ek bar bana ke likhte hain. Yahan pe kya aayega aapka? Quantity supplied of laborer. Yes, labor. And yahan pe price. Yahan pe price, basically rate per hour ya price per hour. लेबर किस रेट पे काम कर रहा है तो ये आएगा. ठीक है, तो ये प्राइस पर आवर. अब मुझे एक चीज बताओ, अगर यहाँ पे लिख देते हैं 200, 300, 400, 500, सो बेसिकली जब 200 रुपीज पर आवर मिल रहा है तो लेबरर जो है 6 घंटे काम करता है. हम 6 घंटा काम करने को रेडी. जैसे ही प्राइस इंक्रीज होता है तो 200 से अब 300 हो गया है, तो तुम मुझे बोलो हम नॉर्मली क्या करेंगे? नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स बढ़ा देंगे कि नहीं? क्योंकि हमको हर घंटे के लिए अब फॉर एग्जांपल 300 रुपए मिल रहा है, तो हम 6 घंटे के बजाय अब 9 घंटा काम करने लग जाएंगे. ठीक है, 6 घंटे से हम आगे किधर 9 आवर्स पे. ठीक है, अब बेसिकली वापस रेट बढ़ जाता है और रेट बढ़ता है फ्रॉम 300 टू 500. तो अपन क्या सोचते हैं यार 8 घंटे से ज्यादा काम नहीं करना, अपन क्या करते हैं काम कम कर देते हैं क्योंकि ऑलरेडी हर घंटे के लिए 500 रुपए मिल रहे हैं. तो हम बोलते हैं इनकम तो हमारा मेंटेन है. यस नो? तो हम क्या करते हैं, रादर देन सप्लाई मोर लेबर हम क्या करते हैं थोड़ा कम कर देते हैं अपना सप्लाई. सो बेसिकली ये पॉइंट पे आ जाएंगे तो अब अपना सप्लाई कर्व किस तरीके का बन जाता है? बैकवर्ड बेंडिंग बन जाता है. सप्लाई कर्व जनरली एक स्ट्रेट लाइन होता है, ऐसा होता है सप्लाई कर्व, राइट? अपवर्ड स्लोपिंग होता है, पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी. बट अभी क्या होगा, एक बैकवर्ड बेंड आ जाएगा लेबर के सप्लाई में. इसीलिए क्या बोलते हैं, इट हैज अ बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व. तो आपसे ऐसा पूछा जा सकता है विच फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन हैज अ बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व. Everybody is clear? Yes? चल अभी एक काम करते हैं, तुमको ये लैंड वाला मैं दिखाती हूँ पेज. 1 मिनट का टाइम, क्विकली एक बार देख लो कि लैंड में क्या लिखा है और लेबर में क्या, जल्दी से. बहुत एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से, आपको समझेगा भी नहीं उन्होंने किस तरीके से पूछ लिया. तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वहां पे मैंने लिख दिया. 1 मिनट का टाइम है, जल्दी से. मतलब वी डोंट पे मदर नेचर फॉर सप्लाई ऑफ लैंड. नेचुरली लैंड आपको किधर से मिला, कोई आके देखे गया? हमको बेसिकली मदर अर्थ ने ये दिया है लैंड, राइट? एयर, वाटर, लैंड, व्हाटएवर. सो बेसिकली ये सारी चीजें मदर नेचर ने दिया है, इसके अगेंस्ट में हम उनको कोई प्राइस पे करते हैं, वी डोंट पे मदर, राइट? सो इट डज नॉट हैव अ सप्लाई. डन. अभी लेबर, जल्दी से.
क्वेश्चन ऐसा पूछता है इलेवन में कि एनीथिंग कैन डन आउट ऑफ इलेवन एफेक्शन, क्या इलेवन है? नो, इट इज नॉट लेबर. सेकेंड, विच फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कैन नॉट बी स्टोर्ड? लेबर. वाई? बिकॉज इट इज पेरिशेबल. क्लियर है? इट कैन नॉट बी स्टोर्ड. आप स्टोर करके रख सकते क्या लेबर को? आज का काम अगर नहीं किया तो स्टोर करके रख दिया, कल दिखा दिया, नहीं ऐसा नहीं होता है, राइट? इट इज पेरिशेबल, इट कैन नॉट बी स्टोर्ड. और मोबाइल का मतलब होता है फ्रॉम जॉब टू जॉब एंड प्लेस टू प्लेस लेबरर्स को मूव करा जा सकता है. क्लियर? एक बार देख लो जल्दी से. Done? Yes, everybody? Achha, which factor of production does not have a supply price? It is land. Land does not have a supply price. Which factor of production is perishable? Labor. Which factor of production is indestructible or permanent? Land. Kisne bola? Dhyan rahega. Aur production ko kisne define kiya? James Gates and J.R. Parkinson. Kya hai? इनपुट को कन्वर्ट किया आउटपुट में सो दैट दे सैटिस्फाई द वांट्स. क्लियर है? चलो लेट्स कम टू द नेक्स्ट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन व्हिच इज कैपिटल. नाउ कैपिटल इज अ स्टॉक कॉन्सेप्ट, इज स्टॉक कॉन्सेप्ट है. बट कैपिटल के कारण जो हमको पीरियोडिकली इंटरेस्ट मिलता है, ये एक फ्लो कॉन्सेप्ट है. फ्लो मतलब एक फ्लो में जाना, और स्टॉक कॉन्सेप्ट मतलब रुका हुआ रहना. ठीक है? सो कैपिटल इज अ स्टॉक कॉन्सेप्ट, बट जो पीरियोडिकल इनकम को जनरेट करता है ये क्या है? फ्लो कॉन्सेप्ट है. ठीक है? दिस इज इम्पोर्टेंट. आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कैपिटल इज अ डैश कॉन्सेप्ट एंड पीरियोडिकल इनकम दैट इट जनरेट्स इज अ डैश कॉन्सेप्ट. पहला है स्टॉक एंड दूसरा है फ्लो. क्लियर? देन यू हैव टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन वेल्थ एंड कैपिटल. अब मुझे एक चीज बताओ, क्या ये जो क्लासरूम है ये हमारे लिए वेल्थ है? यस, डेफिनेटली वेल्थ है. हम अगर मार्केट में इसको बेचने के लिए जाते हैं तो हमको पैसा मिलेगा क्या? वी विल गेट समथिंग इन एक्सचेंज. Yes, so obviously हमारे लिए वेल्थ है, बट हमारे लिए कैपिटल भी है. Yes, ये प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज में हेल्प कर रहा है. Yes or no? प्रोडक्शन ऑफ सर्विस में हेल्प कर रहा है कि नहीं? Yes, तो ये क्या है? कैपिटल है. ठीक है? दूसरी चीज, घर में मैंने अपनी ज्वेलरी रखी हुई है तिजोरी के अंदर लॉक करके, क्या ये मेरे लिए वेल्थ? Yes. मैं मार्केट में इसको बेचने के लिए जाऊँ तो आई विल गेट सम मनी, बट क्या ये मेरे लिए कैपिटल है? नो. वाई? बिकॉज इससे कोई प्रोडक्शन हो रहा है क्या? फर्दर प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है. दैट इज व्हाई दैट इज नॉट कैपिटल, इट इज ओनली वेल्थ. कोई भी ऐसा हमारा असेट जो हम प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं ये कैपिटल में आएगा. समझ में आ रहा है क्या? ओनली एंड ओनली इफ इट इज नॉट आइडल. अगर ये आइडल है तो ये वेल्थ है. आइडल है तो कैपिटल है क्या? नहीं, इट इज नॉट कैपिटल. आपको प्रोडक्शन में यूज करना जरूरी है फॉर इट टू बी नोन एज कैपिटल. क्लियर है? So, देखो यहाँ पे क्या लिखा है वेल्थ और कैपिटल के बीच का डिफरेंस. ऑल गुड्स एंड ह्यूमन क्वालिटीज यूजफुल फॉर प्रोडक्शन विच हैज वैल्यू मे और मे नॉट बी आइडल इज वेल्थ. आइडल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है. वो ज्वेलरी आइडल थी या नहीं? आइडल थी, बट वेल्थ थी क्या? यस, डेफिनेटली आइडल थी और वेल्थ कहलाती थी, बट कैपिटल था? इट वॉज नॉट कैपिटल, बिकॉज कैपिटल कैन नॉट बी केप्ट आइडल. इट हैज टू बी यूज फॉर फर्दर प्रोडक्शन. क्लियर है? एक मशीनरी है जो अपनी फैक्ट्री में रखी हुई है, बहुत जमाने से रखी हुई है. इज इट वेल्थ? यस, क्योंकि बेचेंगे तो इससे पैसा मिलेगा. बट इज इट कैपिटल? नो. व्हाई? आइडल्स. इसलिए प्रोडक्शन में जैसे ही यूज में डालेंगे ये कैपिटल कहलाएगा. समझ में आ गया क्या? तो बेसिकली वेल्थ और कैपिटल के बीच में क्या डिफरेंस है? वेल्थ कैन बी आइडल, कैपिटल कैन नॉट बी आइडल. इट हैज टू बी यूज्ड फॉर फर्दर प्रोडक्शन. क्लियर? आगे, कैपिटल इज अ प्रोड्यूस्ड और मैनमेड होता है. इट इज नॉट प्राइमरी और ओरिजिनल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. ये ऐसा एक क्वेश्चन पूछता है आपको, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ओरिजिनल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. लैंड ओरिजिनल फैक्टर है, लेबर ओरिजिनल फैक्टर है, एंटरप्रेन्योर भी लेबर में ही आएगा, इट्स अ स्पेशल टाइप ऑफ लेबर, ये भी ओरिजिनल फैक्टर है. बट मशीनरी ओरिजिनल फैक्टर है,
नहीं, इट इज नॉट एन ओरिजिनल और प्राइमरी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. मशीनरी को भी कौन बनाता है? इंसान बनाता है. समझ में आ रहा है क्या? तो इंसान बनाते हैं मशीन को. सो इट इज नॉट अ प्राइमरी और ओरिजिनल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, इट इज अ प्रोड्यूस्ड और मैन मेड मींस ऑफ प्रोडक्शन. तो आपको पूछ सकता है विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन इज नॉट अ प्राइमरी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. कंफ्यूज हो जाओगे एग्जाम में अगर ये पता नहीं रहे तो. इट इज बेसिकली कैपिटल. क्लियर है सबको? आगे एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं कैपिटल के? प्लांट एंड मशीनरी, टूल्स एंड इक्विपमेंट, स्पेयर्स. अगर ये हम फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये सब कैपिटल है. बट अगर हम पूरी की पूरी कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो रोड्स, ब्रिजेस, टावर्स, केनाल्स, इरिगेशन चैनल्स, ये सब जो देखते हैं ये सब क्या है? ये सब कैपिटल है. फर्दर प्रोडक्शन में हेल्प करता है क्या? यस, प्रोडक्शन प्रोसेस को ईज करता है. तो ये सारा का सारा भी क्या है? कैपिटल. सबको समझ में आ रहा है? यस सर. तो आगे हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ कैपिटल. यहाँ देयर आर सेवरल टाइप्स ऑफ कैपिटल. यस, फिक्स्ड कैपिटल होता है, कुछ सर्कुलेटिंग कैपिटल होता है, कुछ टैंजिबल होता है, कुछ इनटैंजिबल होता है, कुछ रियल होता है, कुछ फिजिकल होता है. देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स. यस, तो ये आप लोग एक बार अपने टेक्स्ट बुक से देख लेंगे. देयर आर सेवरल टाइप्स ऑफ कैपिटल. एकदम ही सिंपल है, टेक्स्ट बुक से पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, मुझे समझाने की जरूरत नहीं. ठीक है, फिक्स्ड कैपिटल कौन सा कैपिटल होगा? बेसिकली क्या क्या आएगा इसमें? बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी, क्योंकि फिक्स्ड होता है, फिक्स्ड इन नेचर, बहुत लंबे पीरियड ऑफ टाइम तक इसको चेंज नहीं करते. बट सर्कुलेटिंग कैपिटल बहुत फटाफट हम लोग इसको यूज कर लेते हैं और खत्म हो जाते हैं. बेसिकली रॉ मटेरियल, स्पेयर्स, बेसिकली पावर, फ्यूल, ये सब क्या है? इमीडिएटली कंज्यूम हो जाने वाली चीजें है. तो ये सर्कुलेटिंग कैपिटल में आएगा. टैंजिबल, जो आप देख सकते हैं, छू सकते हैं. इनटैंजिबल, जैसे कि कॉपीराइट्स, पेटेंट्स, ट्रेडमार्क्स, ये सब इनटैंजिबल रहेगा. तो देयर आर और भी बहुत टाइप्स ऑफ कैपिटल दिया है, एक बार देख लेना. क्लियर है? यस, ओके. नाउ एक बार अपने नोट्स पे आते हैं. यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा चीजें दी हुई है, लेट्स सी दैट. यहाँ पे लिखा हुआ है कैपिटल इज दैट पार्ट ऑफ वेल्थ विच इज यूज्ड फॉर फर्दर प्रोडक्शन ऑफ वेल्थ. समझ में आ रहा है क्या? इट इज यूज्ड फॉर फर्दर प्रोडक्शन. नेक्स्ट, एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कैपिटल क्या क्या है? मशीनरी, फैक्ट्री बिल्डिंग, प्लांट एंड इक्विपमेंट एक्सेट्रा. बट एक इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से कैपिटल क्या है? रोड्स, ब्रिजेस, डैम्स, इंफ्रास्ट्रक्चर जो आप देखते हैं, इतने बड़े बड़े फ्लाईओवर जो आप देखते हैं, टेलीकम्युनिकेशन टावर्स देखते हैं. दीज आर ऑल व्हाट कैपिटल फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द इकोनॉमी. क्लियर? इफ द रिसोर्सेज आर लाइंग आइडल, क्या ये वेल्थ है? यस, क्योंकि मार्केट में बेचते जाओगे तो पैसे मिलेंगे. बट क्या ये कैपिटल? इट्स नॉट कैपिटल बिकॉज इट इज नॉट जनरेटिंग एनी इनकम. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन इज नॉट अ प्राइमरी और ओरिजिनल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन? कैपिटल. सबको समझ में आ रहा है क्या? यस, तो ऐसा क्वेश्चन पूछता है एंड दिस कैन गेट क्वाइट कंफ्यूजिंग. विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर इज नॉट अ प्राइमरी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन? इट इज कैपिटल. क्लियर है? आगे लेट्स कम टू द नेक्स्ट पार्ट विच इज कैपिटल फॉर्मेशन. अभी व्हाट डू यू मीन बाय कैपिटल फॉर्मेशन? व्हाट इज कैपिटल फॉर्मेशन? लंबे पीरियड ऑफ टाइम तक कैपिटल को क्रिएट करना, परमानेंटली कैपिटल इंक्रीज करना इज कैपिटल फॉर्मेशन. अब तुम लोग मुझे बताओ कैपिटल फॉर्मेशन कब होगा? हमारी इनकम है फॉर एग्जाम्पल 1,00,000 रुपीज पर मंथ. अगर सारा का सारा आज कंज्यूम कर लिया, खर्चा कर दिया, कुछ भी सेविंग्स नहीं की, तो कैपिटल फॉर्मेशन पॉसिबल है? नो, इट इज नॉट पॉसिबल. व्हाई? बिकॉज अगर आज सेविंग्स करोगे, फॉर एग्जाम्पल 20,000 सेविंग्स की, तो उस सेविंग्स में से इन्वेस्टमेंट करोगे, जो इन्वेस्टमेंट हुआ है उसी से बेसिकली आप लोग बिजनेसेस में इन्वेस्ट करोगे. बिजनेसेस में इन्वेस्ट करोगे तो बिजनेसमैन वो पैसा यूज करके प्रोडक्शन करेगा, प्रोडक्शन करेगा तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी तो इनकम बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी तो सेविंग्स बढ़ेगी. इट इज अ साइकिल. यस, यस. तो परमानेंटली कैपिटल को इंक्रीज करना इज कैपिटल फॉर्मेशन. यस, अगर आज कम कंज्यूम करेंगे तो बाद के लिए जब ज्यादा बचता है तो दैट बेसिकली बैच के लिए ज्यादा बचेगा, बाद के लिए इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगा, प्रोडक्शन भी ज्यादा होगा. दिस इज नोन एज व्हाट? कैपिटल फॉर्मेशन. क्लियर है? यस. अभी देखो यहाँ पे क्या लिखा है. वी हैव टू बेसिकली सैक्रिफाइस द कंज्यूमर गुड्स टुडे टू इंक्रीज द प्रोडक्टिव कैपेसिटी इन फ्यूचर. अब जितना भी इनकम है वो तो हमारा कॉन्स्टेंट. यस, अब इस इनकम को कंज्यूमर गुड्स के लिए यूज करना या प्रोड्यूसर गुड्स को यूज करने के लिए यूज करना, ये हमारा चॉइस है. ये सुनो, अगर आज का आज पूरा का पूरा खर्च कर दिया कंज्यूमर गुड्स पे, तो प्रोड्यूसर गुड्स के लिए कोई रिसोर्सेज बचेगी?
और प्रोड्यूसर गुड्स के लिए रिसोर्सेज नहीं बचे, यानी कि फैक्ट्री बिल्डिंग वगैरह के लिए कोई रिसोर्स नहीं बचे, हमेशा के लिए चलेगी क्या ये चीजें? वेयर एंड टेयर होगा, रिपेयर मेंटेनेंस मांगेगा, नई मशीनरी लगेगी, नई बिल्डिंग लगेगी, यस और नो? यस। सो कभी ना कभी हम लोगों को अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी रिप्लेनिश या रिप्लेस करने की जरूरत होती है, इसीलिए हमको सेविंग्स की जरूरत है, ठीक है? सो कैपिटल गुड्स अगर आज ज्यादा प्रोड्यूस किया तो देयर विल बी हायर प्रोडक्टिव कैपेसिटी। आपको ऐसा क्वेश्चन पूछता है एमसीक्यू में, प्रोडक्शन ऑफ डैश गुड्स टुडे इज गोइंग टू लीड टू हायर प्रोडक्शन इन द फ्यूचर। कैपिटल गुड्स, आज कैपिटल गुड्स ज्यादा प्रोड्यूस करोगे तो आगे अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी क्लियर है सबको? एवरी सिंगल पर्सन? यस। नाउ देखो ये एक साइकिल कैसे समझाया है, इनकम बढ़ेगी तो सेविंग्स बढ़ेगी, सेविंग्स बढ़ेगा तो इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, और इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो कैपिटल बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ा तो अगेन लोगों को प्रोडक्शन बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगा, अगेन सेविंग्स बढ़ेगी, फिर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा एंड कैपिटल बढ़ेगा। तो ये बेसिकली साइकिल में हम एंटर कर जाते हैं एंड दिस इज नोन एज कैपिटल फॉर्मेशन। क्लियर है सबको? यस। अब ये कॉन्सेप्ट है प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, अब इसको समझने की कोशिश करो, इसको समझते हैं। चलो यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं। इफ माई इनकम इज से 20,000 रुपीज पर मंथ, तुम मुझे बताओ कितना कंज्यूम करना है, खर्चा कितना करना है? 15 करना है। चलो तो 15,000 हमने खर्चा किया, यानी कि सेविंग्स कितना हो गया? सेविंग्स हो गया 5,000। तो कितना परसेंटेज हमने सेव किया बोलो तो? 5,000 बाय 20,000 कितना हुआ? 25% हमने सेव किया, यानी कि कंज्यूम कितना परसेंट किया? कंज्यूम परसेंटेज कितना हुआ? 75%। अब फॉर एग्जाम्पल हमारी इनकम बढ़ जाती है तो 1,00,000 रुपीज पर मंथ, तुम्हारे पास अगर 1,00,000 रहता है तो कितना खर्चा करते? 60,000, 70,000, चलो यहाँ पे ले लेते हो ऑन एन एवरेज 65,000 रुपीज पर मंथ। तो कितना बचाओगे? 35 बचा, यानी कि कितना परसेंट बचा? 35%। और कितना कंज्यूम किया? 65%। अब तुम्हारी इनकम हो गई है, इमेजिन, जस्ट इमेजिन, 10 crore रुपीस, 10 crore, कितना जीरो होता है 10 crore? 78, 10 crore हो गया, 1 crore में 7 zero, तो 10 crore में 8 zero, yes, तो देखो 8 zero हो गए तुम्हारी इनकम में, बढ़िया सीए बन चुके हो एकदम, आया? Yes or no? नहीं, एक ज्यादा नहीं हुआ, कम हो गया। Yes, तो 10 crore है तुम्हारी इनकम। अब मुझे एक चीज बताओ, 10 crore में से तुम कितना कंज्यूम कर लोगे खींचतान के? 10 crore में कितना कंज्यूम करोगे, सोचो कितना खर्चा आएगा तुम्हें? 5 crore, 6 crore, 7 crore खर्चा कर सकते हो, 10 crore की इनकम है, कितना खर्चा करोगे? 5 crore, 6 crore, यस और नो? तो चलो यहाँ पे लेते हैं अपन लोग 5 crore, अभी कितना तुमने सेव किया? 5 crore, यानी कि कितना परसेंट सेव किया? 50%, और कंज्यूम कितना किया? 50%। तुम अगर ध्यान से देखो तो जैसे जैसे तुम्हारी इनकम बढ़ती जा रही है तुम्हारी सेविंग्स कैसी हो रही है? इंक्रीज हो रही है, 25% से 35% से 50% तक हुआ, इनकम बढ़ी तो सेविंग्स बढ़ी, यस। और तुम्हारा कंजम्पशन परसेंटेज कम हुआ, यस। दिस कंजम्पशन परसेंटेज इज नोन एज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, क्या बोलते हैं इसको? प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाती है आपकी जरूरतें बढ़ती है, बट फिर भी आपका परसेंटेज जो आप कंज्यूम करते हो ये कम होता है, तो एज योर इनकम राइजेस द प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम फॉल्स। सबको समझ में आ रहा है? तो ये स्टेटमेंट लिखना है नोटबुक में, एज द इनकम राइजेस प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम फॉल्स, यस। इसीलिए बोलते हैं जो पुअर है वो बेचारा, उसकी सेविंग्स भी कम होती है और इसलिए वो पुअर का पुअर ही रह जाता है, और जो रिच है वो क्या करता है? ज्यादा सेविंग्स करता है और वो सेविंग्स से वापस उसको पैसे मिलते हैं, राइट? और वो रिच का रिच बनता जाता है और पुअर बेचारा पुअर का पुअर बनता जाता है। सबको समझ में आ रहा है? सो एज द इनकम इंक्रीजेस द प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम
falls. As the income increases, the propensity to consume falls. और इसी के नीचे लिखो तो propensity to save increases. Clear है? Propensity to save increases and propensity to consume falls. Clear? आगे. So अगर आज हमने जितना कमाया है, हमने अगर सब खर्च कर दिया तो सेविंग्स क्या होगी? जीरो. इन्वेस्टमेंट क्या होगा? जीरो. और कैपिटल फॉर्मेशन क्या होगा? जीरो. तो सेविंग्स एंड इनकम बोथ आर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर व्हाट? कैपिटल फॉर्मेशन. सबको समझ में आया क्या? राइट. तो यहाँ लिखा है ऑल रिसोर्सेज यूज्ड फॉर कंज्यूमर गुड्स टुडे एंड प्रोडक्टिव कैपेसिटी इन द फ्यूचर इज अफेक्टेड. तो सबका सब आज ही कंज्यूम कर दिया. ऑन द अदर हैंड अगर मोर कैपिटल गुड्स बनाया तो देयर इज गोइंग टू बी हायर प्रोडक्शन इन द फ्यूचर. क्लियर? आगे, developed countries have high incomes, savings and low capital output ratio. अभी capital output ratio क्या? The amount of capital that you put, ये थोड़ा सा अलग statement लगा मुझे तो इससे, क्योंकि institute क्या है? आपको हर चीज में test करने की कोशिश करते हैं. किसी भी line से आपको question बना के देते हैं. I think by after all the tests जो आपके हो चुके हैं, आपको समझ में आ चुका होगा कि किसी भी line से question बन सकता है. Yes? तो ये लाइन मुझे थोड़ी अलग सी लगी कि यहाँ पे डेवलप्ड कंट्रीज में इनकम तो ज्यादा होती है, सेविंग्स भी ज्यादा होती है, बट देयर इज लो कैपिटल आउटपुट रेशियो. इसका क्या मतलब है? अगर डेवलप्ड कंट्री में आप 15 रुपए लगाते हो तो आपको एक यूनिट मिल जाता है, बट एक डेवलपिंग या अंडर डेवलप्ड कंट्री में आप 40 रुपए लगाते हो तो आपको एक यूनिट. आपका खर्चा बेसिकली रिच कंट्री में कम है पर एक डेवलपिंग कंट्री में आपका खर्चा ज्यादा है. ठीक है? यहाँ पे इकोनॉमीज ऑफ स्केल आ जाते. समझ में आ रहा है क्या? जैसे हम लोग नॉर्मली भी ये चीज देखते हैं, अगर अपने मशीन की कैपेसिटी है 10,000 यूनिट्स, अगर 2,000 यूनिट बनाओगे तो तुमको महंगा गिरेगा, और भाई 10,000 यूनिट बनाओगे तो तुमको कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा कि नहीं चीज? यस और नो? यस. अरे समझ में आ रहा है कि नहीं? आया ना बोलो. सो बेसिकली रिच कंट्री में क्या होता है, बहुत ज्यादा मात्रा में प्रोडक्शन होता है, तो इसीलिए कम कैपिटल में हम लोग एक यूनिट प्रोड्यूस कर सकते हैं. देखो यहाँ पे लिखा है रिच और डेवलप्ड कंट्री, कैपिटल इन्वेस्टमेंट 10 रुपए है, उसमें हम एक यूनिट बना सकते हैं बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड, आपकी कैपेसिटी ज्यादा है, आप प्रोडक्शन ज्यादा कर दो. बट वही पुअर और डेवलपिंग कंट्री में आप 25 रुपए लगाते हो तो आपका एक यूनिट बनता है. कौन सा कॉस्ट इफेक्टिव है बोलो? रिच कंट्री या पुअर कंट्री? The rich country is effective. Why? Because एक ही यूनिट बन रहा है, ये कम कॉस्ट में बन रहा है और ये ज्यादा कॉस्ट में बन रहा है, तो ये क्या है? कॉस्ट इफेक्टिव. सो बेसिकली एक रिच कंट्री में they have high incomes, high savings and low capital output ratio. थोड़ा अलग सा लगा मुझे क्वेश्चन, तो ये नोटबुक में लिख दिया. Developed countries have high incomes, high savings and low capital output ratio. Capital output ratio का मतलब है the amount of capital required to produce one unit. Rich country में ये कम होता है और poor country में ये ज्यादा होता है. Coming to the next part. Now, capital formation में 3 steps होते हैं. पहला है savings, दूसरा है mobilization of savings और तीसरा होता है investment, right? Income ज्यादा रहेगी तो obviously savings ज्यादा रहेगी, income कम रहेगी तो savings भी कम रही. दूसरा, सेविंग्स को उठाया और तिजोरी के अंदर रख दिया, इज इट गोइंग टू लीड टू कैपिटल फॉर्मेशन? नहीं. मोबिलाइज करना जरूरी है. सेविंग्स को तिजोरी से निकालकर बैंक में डालना पड़ेगा या किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा या किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना पड़ेगा. यस और नो? यस. तो सेविंग्स को मोबिलाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है. एंड ये मोबिलाइज किस में करेंगे? बेसिकली अलग अलग कंपनीज में जिनको फंड्स की रिक्वायरमेंट है. तो 3 steps, पहला सेविंग्स, दूसरा mobilization of savings और तीसरा investment. तो आपसे पूछा जा सकता है which of the following is not a step in capital formation? 3 ये दे देगा और एक कुछ और. समझ में आ रहा है क्या?
तो तीन स्टेप्स क्या है? सेविंग्स, मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट. क्लियर है एवरीबॉडी? कमिंग टू द नेक्स्ट वन, नेक्स्ट पार्ट व्हिच इज एंटरप्रेन्योर. अब एंटरप्रेन्योर क्या है वो? कौन है? कौन है? इनोवेटिव आइडियाज से बिजनेस करता है. सारा का सारा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को मैनेज करता है. कौन सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को साथ में लेके आता है? एंटरप्रेन्योर. एंटरप्रेन्योर भी एक टाइप ऑफ लेबर है, बट ये लेबरर और एंटरप्रेन्योर में डिफरेंस क्या है? एंटरप्रेन्योर सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को एक साथ लेके आता है. लैंड को लेके आएगा, लेबर को लेके आएगा और कैपिटल को लेके आएगा. सारी चीजों का एक बेसिकली कॉम्बिनेशन बनाएगा और बिजनेस रन करेगा. सबको समझ आ रहा है क्या? यस. सो बेसिकली हम लोग पढ़ते हैं एंटरप्रेन्योर के बारे में. जस्ट वन सेकेंड. चलो लेट्स रीड अबाउट एंटरप्रेन्योर. अच्छा इससे पहले ना, ये कैपिटल फॉर्मेशन के केस में दो दो मिनट की कुछ चीज बची हुई है. नाउ सेविंग्स, ये जो तीन हम लोगों ने स्टेप्स देखे, इधर ध्यान से देखना. सेविंग्स के लिए दो चीज इम्पोर्टेंट है, एक तो एबिलिटी टू सेव और दूसरा विलिंगनेस टू सेव. एबिलिटी किससे आएगी? इनकम से आएगी. इनकम ज्यादा होगी तो एबिलिटी टू सेव ज्यादा रहेगी. और विलिंगनेस किससे आती है? बेसिकली आपकी प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम से आती है. प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कम है तो सेव ज्यादा करोगे, और प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम ज्यादा है तो सेव कम करोगे. इसीलिए रिच कंट्रीज ज्यादा सेविंग्स करती है, ज्यादा कैपिटल फॉर्मेशन होता है, और पुअर कंट्रीज में कम सेविंग्स होती है और कम कैपिटल फॉर्मेशन होता है. क्लियर है? यस. तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है दैट रिच कंट्रीज हैव कैसा प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम? लो प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, एंड पुअर कंट्रीज हैव हाई प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. ये समझ में आ जाएगा ना? बन जाएगा कि लिखने की जरूरत बन जाएगा. चलो आगे. नाउ विलिंगनेस टू सेव बेसिकली किन किन चीजों से आता है? आप अगर देखें इनकम टैक्स में, आप लोग आगे जाके पढ़ेंगे, इंटर में आपका डायरेक्ट टैक्स करके एक सब्जेक्ट रहेगा, तो उसमें आप देखेंगे कि अलग अलग चीजों में आप अगर इन्वेस्ट करोगे तो आपको कम टैक्स पे करना पड़ता है. आप अगर पीपीएफ में पैसा डालो, आपने सुना होगा 150,000 आपको कम टैक्स पे करना पड़ता है अगर आप इन्वेस्ट करते हो किसमें? पीपीएफ में, राइट? पब्लिक प्रोविडेंट फंड, पीपीएफ, पीपीएफ बोलते हैं. सो बेसिकली ऐसे इनकम टैक्स में बहुत सारे गवर्नमेंट ने स्कीम्स निकाली है कि आप इधर इन्वेस्ट करोगे तो आपको कम टैक्स पे करना पड़ेगा, इधर इन्वेस्ट करोगे तो आपका टैक्स रेट 30% से 10% हो जाएगा. सो देयर आर लॉट ऑफ प्लेसेस जहां गवर्नमेंट आपको एनकरेज कर रही है कि आप कंज्यूम मत करो, क्या करो? इन्वेस्ट करो. समझ में आ रहा है क्या? सो बेसिकली गवर्नमेंट हैज एनकरेज सेविंग्स बाय प्रोवाइडिंग टैक्स डिडक्शन अपॉन इन्वेस्टमेंट. कंपल्सरी सेविंग्स फ्रॉम एम्प्लॉयमेंट लाइक पीएफ, ईएसआईसी. बेसिकली आप किसी कंपनी में भी काम करोगे तो एम्प्लॉयर जो होता है कंपल्सरली 12% जो है डिडक्ट करके डालता है पीएफ. आपके हाथ में 12% नहीं आएगा, अभी नहीं आएगा, बाद में आएगा. ऐसा नहीं है कि हमेशा के लिए आपसे ये ले लिया गया है 12%. दिस इज गोइंग टू कम बैक टू यू लेटर व्हेन यू रिटायर. सबको समझ आ रहा है? तो आज से हर महीने की सैलरी में से वो 12% निकाल के पीएफ प्रोविडेंट फंड करके एक फंड होता है जिसमें एम्प्लॉयर आपके बदले इन्वेस्ट करता है. सबको समझ में आ रहा है? तो ऐसे सेविंग स्कीम्स गवर्नमेंट ने लेके आए जिससे टैक्स क्या होगा? कम हो जाएगा. तो लोग क्या करेंगे? ज्यादा सेव करेंगे, और ज्यादा सेव करेंगे तो कैपिटल फॉर्मेशन भी ज्यादा होगा. सबको समझ में आ गया क्या? यस. आगे मोबिलाइजेशन तो सबको समझ गया था क्या? अच्छा, मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग्स भी बेसिकली गवर्नमेंट दो तरीकों से कंट्रोल कर सकता है, एक मॉनेटरी पॉलिसी और दूसरा फिस्कल पॉलिसी. यस. अगर आपने तिजोरी में पैसे डाल के रखे हुए, क्यों? क्योंकि आपको बैंक से सिर्फ 2% इंटरेस्ट मिल गया, तो आप सोचते हो यार वहां रखने के बजाय तो तिजोरी में रखे. यस और नो? बट वही अगर आपको बैंक से 12% इंटरेस्ट रेट मिलेगा तो क्या करोगे? बैंक में पैसा लगाओगे कि नहीं? गवर्नमेंट इज कंट्रोलिंग योर सेविंग्स विद द हेल्प ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी. सबको समझ में आया? यस. तो मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी भी गवर्नमेंट क्या करती है? सेविंग्स को मोबिलाइज करती है. एंड द लास्ट इज इन्वेस्टमेंट. सबको समझ में आया? लेट्स कम टू द नेक्स्ट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन व्हिच इज एंटरप्रेन्योर. अभी एंटरप्रेन्योर एक ऐसा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है जो कि बाकी जितने भी फैक्टर्स है उनमें कोऑर्डिनेशन लेके आता, उनको साथ में लेके आता. अब ही इज नोन एज द ऑर्गेनाइजर, मैनेजर और रिस्क टेकर. ठीक है, आगे लिखा है देयर इज सेपरेशन ऑफ ओनरशिप एंड मैनेजमेंट. अब तुम लोग मुझे बताओ ओनरशिप और मैनेजमेंट में क्या डिफरेंस है?
यहाँ स्वाति मैम और मानसी मैम ओनर है या मैनेजर्स है? मैनेजर्स है। एडमिन का काम देखते हैं, तुम्हारा आईडी क्रिएशन करते हैं, फीस कलेक्ट करते हैं, थंब प्रिंट वगैरह करते हैं, ये सुनो तुम्हारा एक्सटेंड करके देखते हैं, दे मैनेज द डे टू डे वर्क। बट ओनर कौन है? राइट, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ओनरशिप एंड मैनेजमेंट। आज ना कहो कि क्लास को कुछ हो जाए तो ये स्वाति मैम और मानसी मैम इसका रिस्क बेयर करेंगी या मयूर सर? मयूर सर इज गोइंग टू बेयर द रिस्क। तो यहाँ पे रिस्क बेयरिंग किधर है? ओनरशिप में। और मैनेजमेंट क्या करता है? डे टू डे ऑपरेशंस को मैनेज करता है। क्लियर है? सो बेसिकली ओनर कौन होता है? हु इनिशिएट्स द प्रोडक्शन वर्क एंड बेयर्स द रिस्क इन वर्ल्ड। और मैनेजमेंट कौन होता है? जो डिसीजन मेकिंग रहता है, रूटीन एंड नॉन रूटीन टाइप ऑफ वर्क रहता है। सबको समझ में आ गया क्या? उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, व्हिच इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। बिजनेस को डालना, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। यस, द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फंक्शन ऑफ द एंटरप्रेन्योर इज टू इनिशिएट बिजनेस एंटरप्राइज। तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है, व्हिच इज द ट्रू फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर, व्हिच इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। फंक्शन ऑफ एंटरप्रेन्योर बहुत सारे है, यस, बट उसमें से फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कौन सा है? Initiating business enterprise. Clear है? पहले तो business डालना पड़ेगा, उसके बाद management है। समझ आ रहा है क्या? Next, entrepreneur bears financial risk as well as technological risk. What is financial risk? अब जैसे lockdown, क्या अपने class में number of students थोड़े कम हुए होंगे? Yes, हर जगह लोगों के clients कम हुए होंगे कि नहीं? Demand for goods and services overall कम हुआ कि नहीं lockdown आने पे? Yes, so basically वो डिमांड कम होने के कारण जो हमारा सेल्स कम हो रहा है, प्रॉफिट कम हो रहा है, ये क्या है? फाइनेंशियल रिस्क। और दूसरा टाइप का रिस्क होता है टेक्नोलॉजिकल रिस्क, यानी कि नई और इनोवेटिव टेक्नोलॉजी आने के कारण अपना ऑब्सोलीट जो हो जाता है, ये है टेक्नोलॉजिकल रिस्क। तो एंटरप्रेन्योर दो टाइप का रिस्क होगा, एक फाइनेंशियल और दूसरा टेक्नोलॉजिकल। क्लियर है? अभी इसके बाद फ्रैंक नाइट करके इकोनॉमिस्ट है, जिन्होंने बोला, इन्होंने एक अलग थ्योरी निकाली कि प्रॉफिट इज द रिवॉर्ड फॉर अनसर्टेनिटीज, नॉट रिस्क। फ्रैंक नाइट इज ऑफ द ओपिनियन कि अनसर्टेनिटी जो बेयर करेगा वो एंटरप्रेन्योर है, उसके अगेंस्ट आपको प्रॉफिट मिलेगा। रिस्क को इंश्योरेंस कंपनी भी दे देती है, रिस्क को तो इंश्योरेंस कंपनी भी कवर कर देती है। समझ आ रहा है क्या? जैसे अगर लॉस बाय थेफ्ट या लॉस बाय फायर, चोरी हो गई, आग लग गई, ऐसी सारी चीजें होती है, तो इंश्योरेंस कंपनी भी कवर करती है। यस, कवर करती है क्या? ये क्या है? एक रिस्क है, इसे इंश्योरेंस कंपनी भी कवर करती है। बट अनसर्टेनिटी, जैसे क्या, एक नया कॉम्पिटिटर आ गया, टेक्नोलॉजी आ गई कुछ नई टाइप की जिसे सब कुछ रिप्लेस कर लिया, ये क्या है? अनसर्टेनिटी। आप इसको देख नहीं सकते, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि ये सारी चीजें होंगी, ये अनफोर्सीन है, किसी ने सोचा भी नहीं था, किसी ने इमेजिन भी नहीं। Yes? तो अनसर्टेनिटी ऐसी चीज होती है जिसके अगेंस्ट इंश्योरेंस नहीं मिल सकता, रिस्क ऐसी चीज है जिसके अगेंस्ट इंश्योरेंस मिल सकता है। तो एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट किसके लिए मिलता है? अनसर्टेनिटी के लिए कि रिस्क के लिए? अनसर्टेनिटी के लिए, बिकॉज रिस्क तो इंश्योरेंस कंपनी भी कवर करती है। सबको समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से याद रखोगे, ये इंश्योरेंस कंपनी वाला एग्जाम्पल। तो ये किसने बोला? फ्रैंक नाइट ने बोला। क्या बोला? दैट प्रॉफिट इज द रिवॉर्ड फॉर bearing uncertainties, not risk. Risk को कौन कवर कर सकता है? इंश्योरेंस कंपनी भी कवर कर सकती है। सबको समझ में आया? यस। अच्छा, अभी आगे लिखा है, रिस्क बेयरिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर एंड इट कैन नॉट बी डेलीगेटेड। ये रिस्क बेयरिंग किसी को भी डेलीगेट नहीं किया जा सकता। रिस्क बेयरिंग का मतलब ये है सारी टाइप के रिस्क, सारी टाइप की अनसर्टेनिटी। Yes? तो फ्रैंक नाइट ने डिस्टिंग्विश किया रिस्क और अनसर्टेनिटी के बीच में, बट हम लेमैन लैंग्वेज में रिस्क और अनसर्टेनिटी एक ही है। Yes? तो इट इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट पूछा तो क्या है? इनिशिएटिंग बिजनेस एंटरप्राइज। बट अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा तो रिस्क। समझ में आ रहा है? ये क्लास में बस ध्यान दो, आई एम टेलिंग यू चैप्टर 3 इतना पक्का हो जाएगा तुमको, हर एक टाइप का एमसीक्यू क्वेश्चन, विच इज ऑन द क्रैकर, विच इज ऑन द स्कैनर, विच इज ऑन द मॉक टेस्ट पेपर एंड आरटीपीज, एवरीथिंग, जितने भी एडिशनल क्वेश्चन है आपको सबके सब बन जाए। जस्ट पे अटेंशन इन क्लास, दैट्स ऑल आई। समझ में आ रहा है? यस। आगे, रिस्क बेयरिंग इज डिफरेंट फ्रॉम अनसर्टेनिटी, ये तो हमको समझ गया। आगे देखो, शम पीटर ने क्या बोला, अभी ये नया इकोनॉमिस्ट आया, क्या बोला? इनोवेशन इज द ट्रू फंक्शन ऑफ एन एंटरप्रेन्योर। देखो, तीन टाइप के फंक्शन हो गए। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्या है?
initiating business enterprise. Second most important क्या है? Risk bearing तीसरा true function क्या है? Innovation. अच्छा innovation एक बार लाया business में और हो गया क्या? It is a continuous process. Yes. पहले हम लोग क्या करते थे? Blackboard में पढ़ाते थे. Yes or no? फिर white screen आई. अब basically ऊपर TV आ गया. एक स्मार्ट स्क्रीन आ जाएगी आप लोग देखेंगे व्हेन यू शिफ्ट टू द न्यू क्लास अपस्टेयर्स तो आपको दिखाई देगा दैट इज स्मार्ट स्क्रीन उसके ऊपर भी लिख सकते हैं इंटरैक्टिव पैनल है वो सो बेसिकली कंटीन्यूअसली देयर नीड्स टू बी इनोवेशन इनटू द बिजनेस नहीं तो आपका बिजनेस सर्वाइव कर पाएगा कभी नहीं सर्वाइव कर पाएगा इट इज गुड फॉर यू एज वेल एज फॉर द क्लाइंट्स यस और नो यस समझ में आ रहा है सो बेसिकली इनोवेशन इज अ ट्रू फंक्शन ऑफ एंटरप्रेन्योर किसने बोला शॉन पीटर ने बोला ध्यान रखना ये चीज को यस अच्छा who said कि profit is the reward for risk bearing uncertainties Frank Knight ने बोला अच्छा what is the true function of an entrepreneur innovation किसने बोला and most important function risk bearing is the most important function our first or foremost function initiating business clear is a yes or no आगे So basically, greater the innovative ability, तो greater profit होगा, because आप अपने clients को, customer को retain कर पाएंगे, और demand बढ़ेगी आपके product की, और demand बढ़ेगी, और profit रहेगा, तो there will be more supply of entrepreneurs, yes or no? और supply of entrepreneurs ज़्यादा रहेगा, तो और लोग और नई नई चीजें लेके आएंगे, so there will be greater technological progress. तो अब in summing up the functions of entrepreneur into three things, पहला initiates business enterprise and resource coordination basically factors of production and coordination second risk bearing or uncertainty bearing and the third one is innovation clear hai sabko yes ye teen functions kya hai kiske entrepreneur ke pehla kya hai initiating business enterprise or resource coordination second risk bearing or uncertainty bearing and teesra kya hai innovation clear hai sabko everybody okay so now we've come to an end of the four factors of production sabko clear hua kya dekho textbook pe kitna sara pages aapke factors of production mein cover ho gaya wapas padhne ki himmat bhi nahi rahi but hum logo ne lecture mein cover kar liya hai so you can rewatch the lecture agar aapko koi bhi confusion hai theek hai I'll try to cover this particular chapter in 6 to 7 lectures theek hai pura hum log unit 1 plus unit 2 pura 6 to 7 lectures mein Every day, 1.5 to 2 hours max. ठीक है? चलो. Now, moving ahead. अब आगे. Four factors of production अपने खत्म हो गए. अब देखो याद करो अपन लोगों को. कभी भी एक business जो रहता है, सिर्फ और सिर्फ profit के लिए काम करता है. ये question answer करो तो एक बार. Enterprise makes decisions based exclusively on profit maximization objective alone true or false but jab aap log ye mcq question mein dekhoge tab aapko true lage but abhi samajh lo ki profit is not the only objective there are lot of objectives jis pe enterprise kaam karta hai aur inko hi hum bolte hain enterprise objectives theek hai yahan panch type ke enterprise objectives hain ise hum yaad karenge shion se yaad rakhna shion se karenge So basically, company thi Shein. We all know that since it was a Chinese company, उसपे ban लग गया, तो उसको stop कर दिया. तो हमने एक नई company खोली, which is Shion. ठीक है? Shion से 5 enterprise objectives हैं. We're going to learn that. पहला है social objective, human objective, economic objective, organic objective and natural objective. Right? ये 5 type के objectives हैं Shion. अब एक-एक करके इन objectives को देखते हैं. पहला है ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव अब मुझे एक चीज बताओ जब मयूर सर ने माइंड स्पार्क खोला होगा क्या उन्होंने इमीडिएटली प्रॉफिट के बारे में सोचा पहले तो सिर्फ 3 बच्चे थे क्लास में 3 या 4 बच्चे थे क्लास में जस्ट इमेजिन द क्वांटम जिससे हम लोग अभी यू नो द वे वी आर बेसिकली ग्रोइंग तो पहले सिर्फ 3 बच्चे थे क्लास में तब वो प्रॉफिट के बारे में सोचते तो आज क्लास ऐसा होता तब सिर्फ और सिर्फ वो अपना रेंट रिकवर करने के चक्कर में समझ आ रहा है सो द मेन थिंग एट दैट पॉइंट वाज नॉट प्रॉफिट इट वाज सर्वाइवल क्लियर है सबको अभी लॉकडाउन में भी कितने बिजनेसेस दे वर स्ट्राइविंग फॉर सर्वाइवल यस और नो कोई प्रॉफिट के बारे में नहीं सोच रहा था बस ऐसे सोच रहा था यार ये एक साल का ये लॉकडाउन 3-4 महीने निकल गया
तो अपना बिजनेस अच्छा चले. तो द फर्स्ट थिंग दैट यू थिंक अबाउट इज सर्वाइवल. इट इज द ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव. ऑर्गेनिकली आता है कोई भी एक बिजनेस स्टार्ट करके तो सबसे पहले सर्वाइवल के बारे में सोचोगे, उसके बाद प्रॉफिट के बारे में सोचोगे. ठीक है, एक स्टेबिलिटी आ जाती है उसके बाद प्रॉफिट के बारे में कोई भी सोचता है. सो द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज व्हाट? सर्वाइवल. ग्रोथ एंड एक्सपेंशन इज अ सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव. जब सर्वाइवल इंश्योर हो जाता है उसके बाद आप लोग एक्सपेंशन या फिर प्रॉफिट इन सबके बारे में सोचते. व्हाट इज द ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव? सर्वाइवल. क्लियर है? सो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, इसी के ऊपर सारे डिसीजन लिए जाते हैं क्या? Now you understood? Yes, the statement is false. आगे, moving on to the next type of objective. Second objective है अपना economic objective. Yes. अब मुझे एक चीज बताओ, अपने business के जैसे मैंने बताया ownership and management अलग अलग लिखने. Yes. Ownership basically जो owners है वो क्या चाहेंगे अपने business से? Profit अच्छा हो और growth अच्छी होनी चाहिए और एक्सपैंड करके बनना चाहिए और क्या मार्केट शेयर एकदम अच्छा होना चाहिए, कोई कॉम्पिटिटर अपने यू नो लेवल तक नहीं आ पाए. यस राइट. बुर्ज खलीफा होना चाहिए अपने बिजनेस. राइट. नोबडी शुड बेसिकली रीच अस. यस. तो अपन क्या एज एन ओनर वी थिंक अबाउट ऑल दीस थिंग्स, बट एज अ मैनेजर, आप अगर मैनेजर होते किसी कंपनी के तो आप किसके बारे में सोचते? अपनी सैलरी के बारे में. यस. अपनी रेपुटेशन के बारे में, अपने स्टेटस के बारे में. यस. सुनो, सो बेसिकली ओनर पैसा डालता है बट मैनेजर पूरा बिजनेस को मैनेज करता है. कि यहाँ दो ऑब्जेक्टिव अलग अलग है तो एक बिजनेस किस तरीके से काम करेगा, कैसे काम करेगा? ओनर प्रॉफिट के बारे में सोचेगा, एक्सपेंशन के बारे में सोचेगा, मार्केट रेपुटेशन के बारे में सोचेगा. और मैनेजर जो है अपनी सैलरी से खुश है, स्टेटस से खुश है, पावर मिल रही है खुश है. यस. उसके अंदर लोग अच्छी टीम काम कर रही है खुश है. So basically objectives अलग अलग है. अब ये business कैसे run करेगा? ऐसे बोलते हैं ना कि एक गाड़ी के दो पहिए अगर अलग अलग direction में तो गाड़ी कैसे चलेगी? Yes, it has to basically align. Yes, एक कहीं ना कहीं इनको मिलना जरूरी, कन्वर्ज होना जरूरी है इनका ऑब्जेक्टिव. सो ये दोनों का ऑब्जेक्टिव एक जगह पे कन्वर्ज होता है, which is growth objective. अब अगर बिजनेस ग्रो करेगा, entrepreneur खुश है क्या? ओनर खुश होगा, ऑब्वियसली उसका बिजनेस ग्रो कर रहा है तो खुश होगा. और दूसरा मैनेजर भी खुश होंगे क्या अगर बिजनेस ग्रो किया तो? यस ऑब्वियसली. उसके नीचे और लोग आएंगे, उसकी सैलरी में हाइक पड़ेगी. यस. उसकी पोजीशन अच्छी हो जाएगी और अच्छी पोजीशन में आएगा वो, मैनेजर से सीनियर मैनेजर बनेगा. यस और नो? यस. जैसे फॉर एग्जांपल पहले से स्वाति मैम मैनेज करती थी, अब जैसे जैसे एक्सपैंड हो रहा है स्वाति मैम के नीचे तीन चार चिल्लू पिल्लू आ गए समझ में आ रहा है किसी को? सो बेसिकली व्हेन द बिजनेस ग्रोज एंटरप्रेन्योर भी खुश है और मैनेजर भी खुश है. तो एक ग्रोथ ऑब्जेक्टिव होता है जहां पे दोनों आकर. सबको समझ में आया क्या? तो अब देखो, विद द राइज इन प्रोफेशनल मैनेजर्स व्हिच ऑब्जेक्टिव अज्यूम्स इंपॉर्टेंस? इट इज द ग्रोथ ऑब्जेक्टिव. अब प्रोफेशनल मैनेजर आ गए, सबको अपनी प्रॉफिट, सबको अपनी सैलरी से लेना देना है, सबको अपना स्टेटस से लेना देना है. इसके आने के कारण एक ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, विच इज द ग्रोथ ऑब्जेक्टिव. अगर सब बिजनेस की ग्रोथ के बारे में सोचेंगे तो क्या मैनेजर और ओनर दोनों खुश रहेंगे? Yes. बिल्कुल. अब ये किसने बोला? ये आरएल मैरिस ने बोला इन हिज थ्योरी ऑफ फर्म्स. समझ में आ रहा है? तो बुक का नाम क्या है? थ्योरी ऑफ फर्म्स. किसने बोला? आरएल मैरिस ने. ये वाला कॉन्सेप्ट आरएल मैरिस ने निकाला कि गोल ऑफ द मैनेजर्स ऑफ अ कॉर्पोरेट फर्म इज टू मैक्सिमाइज द फर्म्स बैलेंस ग्रोथ रेट. क्योंकि कहीं ना कहीं अगर ग्रोथ रेट बढ़ेगा, फर्म आगे बढ़ेगा तो उन लोगों की भी पोजीशन अच्छी होगी, स्टेटस अच्छा होगा, नीचे अच्छे लोग काम करेंगे और सैलरी में भी हाई. सबको समझ में आया क्या? यस. तो व्हिच ऑब्जेक्टिव बेसिकली अज्यूम्स इंपॉर्टेंस ड्यू टू राइज ऑफ प्रोफेशनल मैनेजर्स? ग्रोथ ऑब्जेक्टिव. और किसने निकाला? इन हिज बुक थ्योरी ऑफ फर्म्स. क्लियर है? आगे लेट्स सी. अभी देखो यहीं पे लिखा हुआ है वही चीज कि यूटिलिटी फंक्शन ऑफ द शेयर होल्डर्स. शेयर होल्डर्स कौन होते हैं? ओनर्स ऑफ द कंपनी. वो प्रॉफिट, कैपिटल, मार्केट शेयर, रेपुटेशन के बारे में सोचते हैं. और मैनेजर्स किसके बारे में सोचते हैं? सैलरी, पावर, स्टेटस, जॉब सिक्योरिटी. अब बेसिकली आरएल मैरिस ने बोला कि ये दो यूटिलिटी फंक्शन जब अलग अलग है तो बिजनेस कैसे चलेगा? कि सब का सब एक जगह पे कन्वर्ज होगा या मिलेगा, विच इज स्टेडी ग्रोथ रेट ऑफ द साइज ऑफ द. क्लियर है? चलो आगे. अब लिखा है, अब ये बैलेंस ग्रोथ रेट कैसे आएगा? एक तो रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ डिमांड,
और दूसरा रेट ऑफ इंक्रीज इन कैपिटल सप्लाई, तो दोनों होना चाहिए, डिमांड भी बढ़नी चाहिए और कैपिटल सप्लाई भी बढ़ना चाहिए, तो एक बैलेंस ग्रोथ रेट अचीव हो पाए। सबको समझ में आ रहा है क्या? यस। चलो नाउ लेट्स कम टू, अभी इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव का पहले वाला पैरामीटर जो बड़ा सा पैरामीटर था वो अपना हो चुका है, ठीक है। अब नाउ लेट अस अंडरस्टैंड अभी बिजनेसमैन जो भी है इसका मेन ऑब्जेक्टिव इन द लॉन्ग रन क्या रहता है? प्रॉफिट कमाना। यस रुको, यस। अभी जैसे अकाउंट्स में आप लोगों ने देखा प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है? इनकम माइनस एक्सपेंस, सिंपल वर्ड्स में। यस, इनकम माइनस एक्सपेंस इज प्रॉफिट, यस और नो? अब यहाँ पे एक्सपेंस कौन से टाइप के एक्सपेंस होते हैं? सैलरी आ जाती है आपकी, रिपेयर मेंटेनेंस आता है, रेंट आता है, और क्या क्या आता है? ट्रैवल एक्सपेंसेस आते हैं और बहुत सारे मिसलेनियस एक्सपेंसेस आते हैं। ये सारे अकाउंटिंग एक्सपेंसेस है। तो जब आप इनकम में से अकाउंटिंग एक्सपेंस माइनस करते हो तो आपका अकाउंटिंग प्रॉफिट निकलता है, बट ये सिर्फ अकाउंटिंग पर्पसेस के लिए। ओनर्स सिर्फ अकाउंटिंग प्रॉफिट को नहीं देखते, इकोनॉमिक प्रॉफिट को देखते। तो डिसीजन मेकिंग के लिए सिर्फ अकाउंटिंग प्रॉफिट सफिशियंट है क्या? इकोनॉमिक प्रॉफिट सफिशियंट, इकोनॉमिक प्रॉफिट के बेसिस पे आप डिसीजन लेते हो। सो इनकम माइनस अकाउंटिंग कॉस्ट इज अकाउंटिंग प्रॉफिट एंड इनकम माइनस इकोनॉमिक कॉस्ट इज इकोनॉमिक प्रॉफिट। तो कभी भी एक जो ओनर रहेगा वो इकोनॉमिक प्रॉफिट को देखते हुए डिसीजन लेगा। अकाउंटिंग इज ओनली एंड ओनली फॉर अकाउंटिंग पर्पसेस। समझ में आ रहा है? यस। तो बेसिकली अभी इकोनॉमिक प्रॉफिट है क्या? हम यही सेम एग्जांपल लेते हैं जो हमने क्लास में लिया था, याद है क्या तुमको? देखो मयूर सर सीए बने, उन्होंने एमएसए माइंस पार्क अकेडमी स्टार्ट किया। अब 3-4 साल बाद इसका टोटल रेवेन्यू है 40 लाख रुपीज, ठीक है। जितने भी एक्सपेंसेस है, फॉर एग्जांपल स्टाफ को पेमेंट करना पड़ता है, बेंचेस लगते हैं, रेंट पेमेंट लगता है, आपको बुक्स मिलती है, यस देयर आर सो मेनी थिंग्स, हमको सॉफ्टवेयर लेने पड़ते हैं, सो ऑल दीज कॉस्ट आर व्हाट? अकाउंटिंग कॉस्ट। ये हो गया 25 लाख रुपीज का। तो अब मुझे बताओ अकाउंटिंग प्रॉफिट कितना आएगा? 40 लाख माइनस 25 लाख व्हिच इज 15 लाख। अकाउंटिंग प्रॉफिट सिंपल है कि नहीं? टोटल रेवेन्यू माइनस अकाउंटिंग कॉस्ट इज अकाउंटिंग प्रॉफिट, 40 माइनस 25 यानी 15 लाख। बट मयूर सर अगर अकेडमी ना स्टार्ट करते हो, अगर कहीं जॉब करते तो जो उन्होंने कैपिटल इस बिजनेस में लगाया है, इस क्लास में लगाया है, वो यहाँ ना लगाकर बैंक में लगाते तो? समझ आ रहा है क्या? सो बेसिकली उन्होंने जो अपना टाइम किसी जॉब में ना लगाकर इधर डाला, और जो कैपिटल बैंक में ना डालकर बिजनेस में डाला, ये बेसिकली कहलाएगा अपना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। उनको मिला क्या ये दोनों चीजें? दूसरी कंपनी से सैलरी और बैंक से इंटरेस्ट मिला क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि उन्होंने अकेडमी स्टार्ट की। समझ आ रहा है? सो ये क्या है बेसिकली? सैलरी फॉरवर्ड प्लस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो उनको मिल सकता था, ये भी फॉरवर्ड, ये बेसिकली क्या कहलाएगा? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्योंकि क्लास डालनी थी वो ये नहीं कमा पाए, तो ये क्या है? रेवेन्यू दैट इज फॉरवर्ड, ये भी एक कॉस्ट हो गया। ये क्या है? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। आपके पास अपॉर्चुनिटी थी ये इनकम कमाने की, बट आपने क्या किया? अपॉर्चुनिटी गवा दी, तो आपके लिए इनकम ना बनकर कॉस्ट बन जाए। समझ में आया? दिस इज एन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। सो अब बेसिकली हम क्या करेंगे डिसीजन मेकिंग? मयूर सर नॉर्मली अगर किसी और कंपनी में काम करते और बैंक में पैसा लगाते तो कितना कमा सकते थे? 10 लाख रुपीज। बट अब क्योंकि क्लास डाला है, कितना कमा रहे? 15 लाख रुपए। यानी कि क्लास डालने के कारण एक्स्ट्रा प्रॉफिट कितना हुआ? 5 लाख। एंड दिस 5 लाख इज इकोनॉमिक प्रॉफिट। सबको समझ में आ रहा है क्या? दिस इज ऑल्सो नोन एज सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। समझ आ रहा है? यस। नॉर्मली कितना कमा लेते? 10 लाख रुपए कमा लेते बिना क्लास की भी, बट क्लास के कारण कितना एक्स्ट्रा कमा रहे? 15 लाख रुपए कमा रहे। तो एक्स्ट्रा कितना कमाया? 5 लाख। यस, ये 5 लाख क्या है? सुपर नॉर्मल प्रॉफिट और इकोनॉमिक। दूसरे तरीके से समझो, अभी बेसिकली यहाँ पे अकाउंटिंग कॉस्ट हमने लिया, अकाउंटिंग कॉस्ट को अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल कितना निकला बोलो? अकाउंटिंग कॉस्ट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट दोनों को ऐड करने से हमारा निकलता है इकोनॉमिक कॉस्ट, विच इज हाउ मच? 35 लाख रुपीज। अब बेसिकली इकोनॉमिक
प्रॉफिट कैसे निकलेगा? टोटल रेवेन्यू माइनस इकोनॉमिक कॉस्ट इज बेसिकली इकोनॉमिक प्रॉफिट और सुपर नॉर्मल प्रॉफिट. कैसे निकला ये? 40 लाख माइनस 35 लाख. सबको समझा क्या? यस. अब मुझे एक चीज बताओ, अगर मयूर सर का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ये सैलरी प्लस इंटरेस्ट 15 लाख होता तो मेरा इकोनॉमिक प्रॉफिट कितना था? सोचो और फिर बताओ. अगर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट 15 लाख होता तो ये बेसिकली कट करके हो गया 15 लाख और इकोनॉमिक कॉस्ट कितना हो जाएगा? 25 प्लस 15 यानी कि 40 लाख. तो इकोनॉमिक प्रॉफिट कितना हो जाता? कितना हो जाता? जीरो. यस और नो? एवरीबॉडी अंडरस्टूड? यस. इकोनॉमिक कॉस्ट ही 40 हो जाता, रेवेन्यू भी 40 कमाया, इकोनॉमिक कॉस्ट भी 40 है, तो एक्स्ट्रा प्रॉफिट कितना? जीरो. अब तुम लोग मुझे एक चीज बताओ, इधर भी नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे क्या हम लोग? यस, नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे. नॉर्मल प्रॉफिट कितना है भाई? ये जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है 15 लाख, ये नॉर्मल प्रॉफिट. ये हम अभी भी कमा रहे 15 लाख, ऐसे भी कमाते बिना माइंड स्टॉक के भी कमाते, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बिना माइंड स्टॉक के भी कमाते और माइंड स्टॉक डालने से भी 15 लाख कमा रहे. नॉर्मली प्रॉफिट है क्या? यस, बट सुपर नॉर्मली प्रॉफिट है. तो बेसिकली जब सुपर नॉर्मल प्रॉफिट जीरो होता है तभी भी नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे क्या? सबको समझ में आ गया? यस. सो बेसिकली दिस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज नथिंग बट योर नॉर्मल प्रॉफिट. क्लियर है? तो जब अपना कॉस्ट 10 लाख रुपए था, ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तब हम नॉर्मली कितना प्रॉफिट कमा रहे थे? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जब 10 लाख रुपए था, नॉर्मली बिना क्लास डाले भी हम कितना कमा रहे थे? 10 लाख रुपए. यस और नो? तो नॉर्मल प्रॉफिट वॉज 10 लाख रुपीज एंड सुपर नॉर्मली प्रॉफिट वॉज 5 लाख. यस, समझ सबको समझ में आया? तो अभी आप लोगों के नोटबुक का आई थिंक ये है ऑलरेडी. When economic profit is zero, we still end up earning normal profit. सबको समझ में आया? Normal profit क्या है अपना? Opportunity cost. सबको clear है क्या? अभी तुम्हारे अगर module में देखोगे तो कितना भर भर के ये concept को समझाया गया है. अपन ने क्या किया? एक simple example से सारी चीजों को समझ. Clear है? चलो यहाँ पे कुछ चीजें हैं, यहाँ पे दी हुई है. Accounting profit क्या होता है? ये आपको एमसीक्यू सॉल्व करने में हेल्प करेगा. अकाउंटिंग प्रॉफिट इज टोटल रेवेन्यू माइनस अकाउंटिंग कॉस्ट. और इस अकाउंटिंग कॉस्ट को हम एक्सप्लिसिट कॉस्ट भी बोलते हैं, आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस. क्या है बेसिकली? आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस. तो बेसिकली अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है बोलो? टोटल रेवेन्यू माइनस अकाउंटिंग कॉस्ट. एंड अकाउंटिंग कॉस्ट इज ऑल्सो नोन एज एक्सप्लिसिट कॉस्ट क्योंकि आउट ऑफ पॉकेट जाता है. ठीक है, एकदम दिखाई दे देता है. दूसरा, इकोनॉमिक प्रॉफिट इज टोटल रेवेन्यू माइनस इकोनॉमिक कॉस्ट. और इकोनॉमिक कॉस्ट क्या क्या होता है? अकाउंटिंग कॉस्ट प्लस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. अकाउंटिंग कॉस्ट माने एक्सप्लिसिट एंड अपॉर्चुनिटी कॉस्ट माने ही इम्प्लिसिट कॉस्ट. समझ में आया? सो व्हाट इज द अदर नेम फॉर इम्प्लिसिट कॉस्ट पूछा तो क्या लिखोगे? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. आपको ऐसा पूछा कि इम्प्लिसिट कॉस्ट इज रेलेवेंट इन डिसीजन मेकिंग, ट्रू और फॉल्स? True, it is relevant in decision making. But is it relevant in accounting? आप लोग P&L बनाने के टाइम पे वहाँ पे सैलरी फॉरगॉन या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो मिल सकता ना वो डालते हो? Explicit cost books में जाता है but implicit cost books में नहीं जाएगा. Opportunity cost books में नहीं जाता but decision making में आता है. सबको समझ में आ रहा है? So opportunity cost is relevant for decision making. ऐसा question पूछता है. True or false? समझ में आ गया सबको? यस. आगे ऐसे जरूरी नहीं है, हो भी सकता नहीं भी हो सकता. इट डिपेंड्स आपका कैसे ग्रोथ हो रहा है तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बढ़ेगा. इट डिपेंड्स, ऐसे स्पेसिफिकली नहीं बता सकते कि हमेशा बढ़ता है हमेशा. इट डिपेंड्स. ठीक है, सबको समझ में आया? अभी देखो क्या लिखा है. नॉर्मल प्रॉफिट हम कम अर्न करेंगे व्हेन देयर इज जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट.
That is total revenue is equal to total economic cost. सबको समझ में आ रही है? Yes. तो आपसे ऐसा question पूछता है. When do we earn economic profit? When TR is equal to TC. When TR is equal is more than EC. When TR is less than EC. But TR is equal to accounting cost. क्या करोगे? TR is equal to economic cost. Yes. TR is equal to EC. तब हम normal profit earn करते हैं. Super normal profit कब earn करेंगे? मतलब when TR is more than economic cost. Clear है सबको? Economic profit का formula ही वही होता है ना? Total revenue minus economic cost. Clear है? आगे. So economic profit is super normal profit. That is a profit earned over and above the normal profit. तो कब earn करते हैं? When TR is more than total economic cost. Clear? आगे. Normal profit is included in economic cost. Do you all agree? Are you sure? Do you all agree? सिर्फ लिखा है इसलिए या आपको पता है? Normal profit is included in economic cost. क्यों? क्योंकि normal profit एक opportunity cost है. और opportunity cost included है क्या economic cost में? Yes, basically normal profit is included in economic cost. तभी तो economic cost से ज़्यादा होता है जब total revenue. तब हम economic profit कमाते हैं. समझ रहे क्या? Yes, that's why when TR is equal to economic cost, normal profit कभी भी हम कमाते हैं. Clear? सबको समझ में आ रहा है? कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं? Yes. अभी थोड़ा फास्ट जाने में कंफ्यूजन लग सकता है बट कॉन्सेप्चुअली क्लियर है. Yes. अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है? टोटल रेवेन्यू माइनस अकाउंटिंग कॉस्ट. और इकोनॉमिक प्रॉफिट टोटल रेवेन्यू माइनस इकोनॉमिक कॉस्ट. और इकोनॉमिक कॉस्ट में क्या क्या आएगा? एक्सप्लिसिट यानी कि अकाउंटिंग कॉस्ट एंड इम्प्लिसिट यानी कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. दोनों इकोनॉमिक कॉस्ट में आ गए. समझ में आ रहा है? अच्छा, अगर इकोनॉमिक प्रॉफिट जीरो है तो हम नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे हैं या नहीं? कमा रहे हैं. तो नॉर्मल प्रॉफिट इज बेसिकली अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. ओवर एंड अबव नॉर्मल प्रॉफिट इज इकोनॉमिक प्रॉफिट और सुपर नॉर्मल. यस, नॉर्मल से भी ऊपर सुपर नॉर्मल. क्लियर? चलो, नाउ डिड यू ऑल अंडरस्टैंड आज क्या पढ़ा? Yes. एकदम अच्छे से. चलो, थोड़ा ही पार्ट बचा है. लेट्स क्विकली डू. हु आर्ग्यूज दैट फर्म्स हैव सैटिस्फाइजिंग बिहेवियर एंड स्ट्राइव फॉर अ सैटिस्फाइजिंग प्रॉफिट. इसका क्या मतलब? ऐसे बहुत सारे फर्म्स होते हो जो सिर्फ प्रॉफिट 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 के पीछे नहीं भागते. एक साल अगर प्रॉफिट 5 लाख हुआ है तो एक साल 10 लाख का सोचेंगे. नेक्स्ट साल 10 लाख का हुआ तो उसके अगले साल 20 का सोचेंगे. उसके नेक्स्ट साल 25 का सोचेंगे. हमेशा फर्म्स ऐसा सोचता है. सो एचएस साइमंस ने बोला कि कुछ फर्म्स ऐसे कंटेंट रहते हैं, कितना प्रॉफिट कमा लिया अब हम कुछ जिंदगी भी जीएं, अब हम घूमने जाएं. सबको समझ आ रहा है क्या? सो बेसिकली फर्म्स हैव अ सैटिस्फाइजिंग बिहेवियर. ये किसने बोला? एचएस साइमंस. नाउ मैंने सिर्फ क्वेश्चन फॉर्म में कुछ इकोनॉमिस्ट है जिन्होंने क्या क्या बोला है वो लेके रखा हुआ है. तो लेट्स क्विकली डू दैट. हु सेड फर्म्स हैव अ सैटिस्फाइजिंग बिहेवियर? Who said that basically growth objective is the most important objective? With the increase in professional managers, growth objective assumed importance. किसने बोला ये? RL Maris. RL Maris. ठीक है. अच्छा आगे देखो. Who believes that sales maximization is the ultimate goal and ranks ahead of profit? यानी कि कभी भी आप देखो कोई भी बिजनेसमैन से बात करो तो क्या बोलता है? अभी टर्नओवर के बारे में बात करते हैं. कभी बोलता है इस साल टर्नओवर 20 करोड़ हो जाएगा, नेक्स्ट ईयर टर्नओवर अपना 30 करोड़ हो जाएगा. वो कभी भी प्रॉफिट के बारे में बात नहीं करता. वो किसके बारे में बात करता है? सेल्स के बारे में. और ये कौन बोलता है? बॉमोल. बॉमोल बोलता है, एक इकोनॉमिस्ट है जिन्होंने थ्योरी दी, बॉमोल्स थ्योरी ऑफ सेल्स मैक्सिमाइजेशन. ही इज टॉकिंग अबाउट सेल्स मच मोर देन प्रॉफिट. क्लियर है? किसने बोला कि सेल्स के बारे में बात करेंगे प्रॉफिट के बारे में नहीं? बॉम. और क्या थ्योरी है? बॉमोल्स थ्योरी ऑफ सेल्स मैक्सिमाइजेशन. क्लियर है? आगे देखो. हु पॉइंटेड आउट दैट मैनेजर्स एंजॉय डिस्क्रिशनरी पावर टू सेट गोल्स ऑफ द फर्म दे मैनेज इन लार्ज बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस वेयर मैनेजमेंट इज सेपरेटेड फ्रॉम ओनरशिप. यहां दो इकोनॉमिस्ट है, A.A. Burley एंड G.C. Mills. ठीक है, इन्होंने 1932 में ये बोला बेसिकली. उनकी बुक का नाम भी दिया है क्या? हमें मॉड्यूल में एक बार चेक करो प्लीज.
A. Burley and G.C. Means? Williamson का नहीं, A. Burley, G.C. Means. नाम नहीं दिया ना? इनका बुक का नाम नहीं दिया है, तो बस ध्यान रखना ये कब बोला? 1932. क्या बोला? कि managers enjoy discretionary power. मैनेजर को तुम पावर दोगे डिसीजन मेकिंग का, तो वो भी क्वेश्चन yes? अगर सारा डिसीजन तुम ले रहे हो और डे टू डे डिसीजन में उनको नहीं लेने दे रहे हो या कुछ अच्छी चैलेंजिंग जॉब नहीं दे रहे हो तो मैनेजर कभी खुश नहीं रहेंगे. किसने बोला? ए बर्ली एंड जीसी मींस. ऐसे सोच लो कि ये दो मैनेजर्स है हु वांट व्हाट डिस्क्रिशनरी पावर्स. किसको चाहिए थे? ए बर्ली एंड जीसी. सबको समझ रहे हैं कब बोला? 1932. अच्छा ऐसे कौन से इकोनॉमिस्ट ने बोला that firms have a satisfying behavior? H.A. Simon. अच्छा किसने बोला that sales is before profit? Baumol ने बोला. Baumol's theory of sales maximization. And किसने बोला कि managers want discretionary power? A. Burley and G.C. अच्छा किसने बोला कि professional managers increase होने के कारण growth objective becomes important? सबको समझ में आ रहा है? इन हिज थ्योरी ऑफ फर्म्स. क्लियर है? अच्छा आगे देखो. अब एक नया मॉडल आया है, विलियमसन मॉडल. विलियमसन मॉडल बोलता है मैक्सिमाइजेशन ऑफ मैनेजरियल यूटिलिटी फंक्शन. सेज दैट मैनेजर मैक्सिमाइज देयर ओन यूटिलिटी फंक्शन सब्जेक्ट टू मिनिमम प्रॉफिट रादर दैन मैक्सिमाइजिंग प्रॉफिट. मैनेजर्स क्या सोचते हैं? अगर मिनिमम प्रॉफिट मिल रहा है और अपना अपनी जेबें भर रही है तो हम खुश. सबको समझ में आ रहा है? सो बेसिकली मैनेजर अपनी यूटिलिटी फंक्शन को, अपनी सैलरी, अपनी पावर, अपनी रेपुटेशन, अपना स्टेटस अच्छा रखने की कोशिश करेंगे. फर्म अगर मिनिमम प्रॉफिट भी कमा रही है तो चलेगा क्या? वो कभी मैक्सिमाइजिंग प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचते. प्रॉफिट कम रहे और अपनी जेब भरती रहे या अपनी यूटिलिटी फुलफिल होती रहे तो मैनेजर्स खुश रहेंगे. किसने बोला? विलियमसन. सबको समझ में आ रहा है? विलियमसन करके इकोनॉमिस्ट है, उन्होंने. आगे एक और इकोनॉमिस्ट, लास्ट इकोनॉमिस्ट, आई प्रॉमिस. ठीक है, तो सायर्ट एंड मार्च, अभी इन्होंने बोला कि बेसिकली देयर आर फोर पॉसिबल फंक्शनल गोल्स इन एडिशन टू प्रॉफिट. प्रॉफिट के अलावा चार और गोल्स रहते हैं किसी भी बिजनेस के. पहला प्रोडक्शन गोल, प्रोडक्शन मैक्सिमम होना चाहिए. इन्वेंट्री गोल, सफिशियंट अमाउंट ऑफ इन्वेंट्री रहनी चाहिए. सेल्स गोल, सेल्स अच्छा रहना चाहिए. लास्ट है मार्केट शेयर. तो प्रॉफिट के अलावा चार गोल्स हैं, प्रोडक्शन, इन्वेंट्री, सेल्स एंड मार्केट शेयर. सबको समझ में आ रहा है क्या? यस. सो बेसिकली यहाँ तुम लोग बेसिकली चारों गोल्स को याद रखना है, प्रोडक्शन, इन्वेंट्री, सेल्स एंड मार्केट शेयर. सबको समझ में आया? प्रॉफिट के अलावा चार गोल्स, ध्यान रखेंगे ये चीज. इससे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जा सकता है. आपको तीन टाइप के गोल्स दे देगा और उसमें बोलेगा कुछ अब तक फॉलोइंग इज नॉट अ गोल. यहाँ पे ग्रोथ गोल डाल देगा या इकोनॉमिक ग्रोथ ऑब्जेक्टिव कुछ भी डाल सकता है. ठीक है, सबको समझ रहा है क्या? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन गोल कुछ भी करके डाल सकता है. ये पांच गोल्स आपको याद रखने. बोलो कौन सा? प्रॉफिट, सबसे पहले प्रॉफिट, प्रोडक्शन, इन्वेंट्री, सेल्स एंड मार्केट. क्लियर है? अच्छा इन्वेंट्री, गुड अमाउंट ऑफ इन्वेंट्री रख, जब जरूरत हो अच्छी अमाउंट ऑफ इन्वेंट्री मेंटेन कर. ठीक है, ओके. आगे लेट्स कम टू द नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव. देखो हमारा दो ऑब्जेक्टिव हो गया, ऑर्गेनिक एंड इकोनॉमिक. लेट्स कम टू द नेक्स्ट वन व्हिच इज सोशल ऑब्जेक्टिव्स. ऐसे ऑब्जेक्टिव्स जो बेसिकली सोसाइटी की नीड्स को मीट करे, ये सोशल ऑब्जेक्टिव्स. एक बिजनेस कभी भी सोसाइटी में रन करता है. वी टेक फ्रॉम द सोसाइटी एंड वी शुड गिव बैक टू द सोसाइटी. यस नो? तो इट्स अ गिव एंड टेक रिलेशनशिप. जैसे बोलते हैं ना कि आप अगर एनवायरनमेंट को पोल्यूट करते जाओगे तो एनवायरनमेंट उसका बदला लेती है. यस, तो उसी तरीके से आपने जब सोसाइटी से लिया तो आपको उसको वापस देना पड़ेगा. इट्स अ गिव एंड टेक रिलेशनशिप. अब सोशल ऑब्जेक्टिव्स में बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स लेते हैं, बट जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे समझने के लिए वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं. अनअडल्ट्रेटेड गुड्स, इसका मतलब क्या है? मिलावट नहीं होनी चाहिए. आपकी गुड्स और सर्विस प्योर होने चाहिए, गुड क्वालिटी के होने चाहिए, जहाँ पे बहुत ज्यादा अडल्ट्रेशन या मिलावट नहीं होनी चाहिए. नेक्स्ट, अवॉइड प्रॉफिटियरिंग. प्रॉफिट और प्रॉफिटियरिंग में डिफरेंस. प्रॉफिट मतलब क्या? एक बिजनेस को सर्वाइव और मोटिवेटेड रखने के लिए प्रॉफिट कमाना जरूरी है, बट एक्सेसिव प्रॉफिट कमाना इज प्रॉफिटियरिंग.
मतलब किसी का नुकसान करते हुए प्रॉफिट कमाना इज प्रॉफिटिंग, ठीक है? सो वी हैव टू ऑब्वियसली अर्न प्रॉफिट्स बट अवॉइड प्रॉफिटिंग. नेक्स्ट, डज नॉट कॉज पोल्यूशन. यस, तो ये कुछ सोशल ऑब्जेक्टिव है. इसमें बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स थे, पर ये जो इम्पोर्टेंट आपको समझने के लिए थे मैंने यहाँ लिखे. नेक्स्ट, ह्यूमन ऑब्जेक्टिव्स. ऑब्वियसली ह्यूमन रिसोर्स इज द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स. ये सुनो, अब अगर अपने क्लासेस की बात करें, वी आर बेसिकली अ टीम ऑफ 10 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स. यस, तो ये 10 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की बिना अकेडमी चल पाती, क्लासेस चल पाती नहीं. ह्यूमन बीइंग्स आर द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स. हम इसको वैल्यू नहीं कर सकते, इसीलिए बैलेंस शीट में नहीं आते. ऐसा नहीं है कि इसकी वैल्यू हमको बेसिकली बहुत कम है इसलिए बैलेंस शीट में डाल दें. दिस इज द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स. एक फैक्ट्री को काम करने के लिए उसके वर्कर्स लगेंगे, दे आर द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स, बट उसकी वैल्यू नहीं निकाली जा सकती, दे आर प्रेशियस, इसीलिए बैलेंस शीट में नहीं डाल सकते, ठीक है? सो दे आर द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. नाउ यू हैव टू प्रोवाइड अ फेयर डील फॉर द एम्प्लॉइज. अच्छा, उनके जॉब के हिसाब से उनको सैलरी दो, वर्किंग एनवायरनमेंट अच्छा रखो. हमेशा बॉस अगर सर के ऊपर बैठा रहेगा तो काम अच्छे से कर पाओगे. यू हैव टू प्रोवाइड देम विद अ गुड एंड फ्रेंडली एनवायरनमेंट. यस, बीच बीच में ब्रेक्स दो, टी कॉफी ब्रेक्स, यस नो नेसेसरी. आगे, अपॉर्चुनिटी टू पार्टिसिपेट इन डिसीजन मेकिंग, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट. यू गिव देम मोर चैलेंजिंग वर्क, ज्यादा डिसीजन मेकिंग में उनको इन्वॉल्व करके तो वो भी अच्छे से काम कर पाएंगे. उनको भी एक ऐसा लगेगा कि हाँ, मेरा ओपिनियन मैटर करता है. समझ में आ रहा है? आगे, इंटरेस्टिंग एंड चैलेंजिंग जॉब. सिर्फ टाइपिंग का काम दे दिया तो यहाँ पे कोई टिकेगा? राइट, यू हैव टू गिव देम इंटरेस्टिंग एंड चैलेंजिंग जॉब्स. राइट, सो फोर्थ ऑब्जेक्टिव क्या था? ह्यूमन ऑब्जेक्टिव. एंड नाउ विल कम टू द लास्ट वन व्हिच इज नेशनल ऑब्जेक्टिव. मैंने शायद गलती से नेचुरल बोल दिया था, इट इज नेशनल ऑब्जेक्टिव. ठीक है, सो नेशनल ऑब्जेक्टिव में क्या क्या आएगा? इक्वल अपॉर्चुनिटी टू वर्क फॉर ऑल. We need to give equal opportunity to everybody, right? Caste, religion, creed, age, ये सारी चीजों के बेस में हमको discriminate नहीं करना है. We need to give equal opportunities to everybody. Next, produce according to the national priorities. अब lockdown के time पे government की priority क्या थी? Health sector, yes or no? तो health sector में production of goods and services ज्यादा as compared to the other sectors. Yes, so कभी भी we have to produce according to national priorities. अब अगर war declare होगे तो क्या करोगे? Cars पे cars manufacture करते रहोगे? Obviously you have to create war goods. Yes, manufacture more war goods. Defense में जो काम है, Ukraine Russia का war हुआ, वो normally अगर goods बनाते रहते जैसे बनते हैं तो काम चलता है economy का. Next, make in India. So basically you have to basically सेल्फ रिलायंस बना रहे अपनी कंट्री को. आप देखते हो कि मेक इन इंडिया ये बहुत ज्यादा बेसिकली ये प्रोग्राम गवर्नमेंट इनकरेज कर रही है, वोकल फॉर लोकल, मेक इन इंडिया. गवर्नमेंट बेसिकली इंडिया को ही सेल्फ सफिशिएंट बनाना चाहती है, किसी और के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए. अपनी कंट्री खुद में ही बेसिकली वेरी वेरी स्ट्रांग होनी चाहिए. यस, तो यू हैव टू डू समथिंग दैट मेक्स आवर कंट्री स्ट्रांग. एंड द लास्ट वन इज कॉन्ट्रीब्यूट टू स्किल डेवलपमेंट ऑफ द एम्प्लॉइज. उनको ऑन द जॉब ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी चाहिए. सबको समझ में आ रहा है? उनका स्किल डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होना चाहिए. क्लियर है सबको? यस, सो देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ एंटरप्राइज ऑब्जेक्टिव्स. कैसे लर्न किया? सबको समझ में आया? जितना भी बड़ा कोई भी डाउट, एनी डाउट? नहीं, देखो कितना सारा पेजेस हमने कवर कर लिया मॉड्यूल का ऑलरेडी. सम 10 पेजेस आई थिंक, 12 पेजेस ऑफ द मॉड्यूल वी ऑलरेडी कवर. ठीक है, 47 पेजेस है इस पर्टिकुलर यूनिट में. आई एम गोना ट्राई कि नेक्स्ट टू लेक्चर्स में अपना ये वाला यूनिट खत्म करें. चलो, आई विल सी यू गाइस टुमारो. बाय बाय.